Namaste, everyone. It's good to see our fellows here. Dhire dhire log chhod ke ja rahe institute. Terms are also coming to an end. And I hope we'll soon be able to continue with our process of the selection of the new fellows. But today I'm very happy that we're going to talk about the Folk Theatre of the Central Himalaya, its cultural and performative context. And the speaker, as we all know, is Professor Dataram Purohitji, who is a national fellow and an extremely accomplished, should I say, participant as well as scholar of the theatre arts of the Himalayas, the folk arts, not just the theatre arts. And you've all read the abstract. It's a very fascinating abstract. And he's outlined 10 different theatre forms. I was thinking about this abstract, and it seems that many of these are traced to one of our two great epics, either the Mahabharata or the Ramayana, and they are very integrated with the daily lives of the people. In other words, this is not a kind of theater art where, you know, as Brecht said, that, you know, you have to leave your home, you go somewhere, and then there is, you know, the alienation effect because you want to emphasize that what you're seeing is actually staged, nor is it a willing suspension of disbelief, as Coleridge famously put it. But it's theater is very much a part of the daily lives and rituals of the people, and yet things are changing. And he has rightly said how some of these forms have migrated to the proscenium theater. We see that perhaps the most famous exponent of trying to integrate these is, of course, Girish Karnad, where from Hayavadana onwards, he's always trying to bring in the folk and the native theater of India. And yet throughout, I think we are challenged to try to formulate in analytical and theoretical terms, you know, whether these are two incommensurate traditions or they can somehow be integrated. So, yahan pe jo jo kaam pichle 100 saal se upar hua hai ras siddhant mein dhwani mein, to hamesha log kehte hain chaliye hum isko aadhunik sahitya ko apply karte hain, lekin prashn ye hai ki kya wo apply ho sakta hai, kyunki yahan rasanubhuti ki bhi baat hui hai. तो ये हमारे लिए एक बहुत मेरे हिसाब से गंभीर प्रश्न है. और जैसा हम देख भी रहे हैं, लोक कलाएं उनका विलोप भी हो रहा है, हिमाचल में भी हम देखते हैं. और जो चीज़ अब कथकली की बात देखें, यहाँ पे हैं केरल से जो चीज़, या कोडियाट्टम या मोहिनीअट्टम, जो चीज़ 15 दिन चलती थी, 20 दिन चलती थी, या तो 90 दिन चलती थी, यहाँ तो आपने बताया है, वो अब कोई टूरिस्ट आते हैं 2 घंटे का परफॉर्मेंस बना देते हैं. जो चीज़ मंदिर के परिसर में होती थी, आजकल आप कहीं और कमानी ऑडिटोरियम में उसको कर रहे हैं. तो इन सब सवालों को लेके काफ़ी दिलचस्प, मेरे हिसाब से रोचक एक शोध कार्य हो सकता है. और मेरे लिए प्रोफेसर पुरोहित से ज्यादा कोई इसके योग्य नहीं है इस कार्य को आगे बढ़ाने के लिए और सफलता तक पहुंचाने के लिए. और मैं उनकी सीडीज हम देख चुके हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है. और मुझे भी लग रहा है कि जैसे हमारे रस सिद्धांत में लिखा था, हमारे थिएटर आर्ट्स का एक्सपीरियंस एक कंपोजिट सिंक्रेटिक एक्सपीरियंस है जिसमें सिनेस्थीशिया है. मतलब के कहना यह है कि इसमें साहित्य है, नृत्य है और संगीत है, अभिनय है. तो इस सब को मिला के ही रसानुभूति होती है कि सिर्फ आप खड़े हो जाएं और कुछ डायलॉग बोल दें, वैसा थिएटर नहीं है. तो उसी तरह मेरी आशा है कि इनका शोध कार्य भी इसी तरह होगा, जिसमें कुछ सीडीज होंगे शायद, है ना, कुछ डेमोन्स्ट्रेशन होंगे. तो नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि एक चलो आपने बना दिया 200 पन्ने का रिसर्च वर्क, नहीं, इसमें फोटोज होंगे, सीडी होंगे, ऐसे मुझे लग रहा है. मैं कह तो नहीं सकता हमने देखा नहीं, लेकिन उम्मीद वही है. तो एक ये कंपोजिट टाइप ऑफ
टाइप का प्रोजेक्ट होगा, और उसके लिए हमारे यहाँ एक दो मॉडल्स हैं बहुत अच्छे, IGNCA से जो कपिला जी ने कथक शैली में मेरे हिसाब से कृष्ण लीला का पूरा डॉक्यूमेंटेशन किया हुआ है, कराया तो उस तरह से हम यहाँ कुछ कर सकते हैं। रामलीला का भी, रामनगर रामनगर की रामलीला बड़ी मशहूर है, उसकी सीरीज भी हमारे पास है। तो मुझे लग रहा है कि इसमें एक शोध कार्य होगा जो हम छाप सकते हैं, और उसके साथ साथ कुछ ऑडियो विजुअल भी हम लोग इसमें मटेरियल बना सकते हैं। तो इस तरह से एक बहुत महत्वपूर्ण ये काम हो सकता है, ऐतिहासिक काम हो सकता है यहाँ। तो हम मतलब यही उम्मीद रखते हैं, और क्या पता इस काम को लेके भी प्रोफेसर पुरोहित सिर्फ भारत में नहीं लेकिन विदेश में भी कोरोना के बाद वो ले जाएं, लेक डैम जो मॉडल आपने दिया है। और इसीलिए मैं हमारे बीच जो मौजूद है प्रोफेसर पांडे जी, उनका मैं स्वागत करता हूं और धन्यवाद भी देना चाहता हूं कि आपने अपना कुछ वक्त निकाला हमारे लिए, आपका स्वागत है। और मेरी तो ये आशा थी कि पुरोहित साहब जब तक हमारे यहाँ हैं हम कुछ यहाँ पे अभिज्ञान शाकुंतलम का भी कुछ प्रदर्शन ही हम कर सकते हैं। बहुत बढ़िया, तो क्यों नहीं हम कुछ इसके बारे में चर्चा करके, हम इसको करना चाहते हैं। पता नहीं कोविड में, लेकिन हमारे यहाँ 50 से ज़्यादा लोग शायद नहीं होंगे ऑडियंस में, तो हम कर सकते हैं। कोविड रिस्ट्रिक्शंस को पाल करके भी हम कर सकते हैं, पालन करके भी कर सकते हैं। उसी तरह हमने अब एक नया, हमने एक क्या कहें, प्रयास शुरू किया है कि हम एक स्पोकन संस्कृत का यह शिविर करना चाहते हैं। बहुत मजा आता है, मैंने किया है, हालांकि वो किसी वजह से पूरा नहीं कर पाए जिन्होंने करवाया था। ये JNU के बाहर एक बहुत बहुत अच्छा मंदिर है जिसको हम कामाक्षी मंदिर कहते हैं, तो वहाँ पे हॉल है, उसमें हमने शुरुआत की थी, लेकिन किसी वजह से वो टीचर संस्कृत भारती के उसको पूर्ण विराम तक नहीं ले पाए, तो बीच में ही वो छोड़ के चले गए किसी वजह से। तो अब हमें जहाँ ये नरेंद्र जी और जो चलाते हैं हिमाचल में, हम हमारी बात उनसे हो गई है बलराम जी, तो अब मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा यहाँ पे जिन लोगों को इंटरेस्ट है थोड़ा सा मुझे बता दें, क्योंकि वो उन्होंने कहा कि कम से कम 20 लोग होने चाहिए, तो 8-10 लोग यहीं से हो गए, बहुत बढ़िया है। और इसमें ना तो कोई क्लास, जेंडर, कोई पाबंदी नहीं है, हर एक कर सकता है, बच्चा भी कर सकता है। तो हम इसको हमारी स्टाफ को भी उपलब्ध करवाना चाहते हैं। तो अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो हम क्यों नहीं, जैसे हमारे पास बहुत अच्छे परिसर है, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में भी हम कर सकते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, है ना, संस्कृत तो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ भी हम सीख सकते हैं, उसमें कोई बाधा नहीं है, इमोशनल डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। तो इसकी भी हम कुछ अनाउंसमेंट करते हैं आपसे बात करके बलराम जी। मैं चाहता हूँ हमारे नोडल ऑफिसर आप ही बन जाएं इसको आगे लेने के लिए, क्योंकि हमारे बीच सिर्फ आप हैं जो संस्कृत धारा प्रवाह से बोल सकते हैं, तो हम आप ही के मार्गदर्शन में है दूसरे भी, लेकिन आप इनकी जैसी शैली है संस्कृत बोलने की, बहुत मजा आता है, आनंद आता है। तो ये एक अनाउंसमेंट थी, और एक छोटी सी दो तीन अनाउंसमेंट में करके फिर इसको हम शुरू करते हैं। एक तो ये कि अब हम धीरे धीरे अंबेडकर जयंती की तरफ पहुंच रहे हैं, तो हमने काफी यहाँ पे कार्यक्रमों का आयोजन किया है, तो उसके बारे में मैं बता दूं आपको। तो सबसे पहले 14 को एक कार्यक्रम है, एक नई किताब आई है मेकर्स ऑफ दलित हिस्ट्री, जिसका संपादन किया है सुदर्शन रामभद्रन और गुरु प्रकाश जी ने, पेंगुइन ने छापी है, उसमें मैं भी शामिल हो जाऊंगा, और नरेंद्र जाधव जी जो है हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, पहले रिजर्व बैंक में रहे, इज ए वेरी सीनियर स्कॉलर एंड वेरी गुड राइटर। हिज हिस्ट्री, आई मीन ही इज रिटन एन ऑटोबायोग्राफी विच इज अ बेस्ट सेलर इन द फ्रेंच लैंग्वेज, सो यू कैन लुक हिम अप, डॉक्टर नरेंद्र जाधव। ही विल पार्टिसिपेट इन अनदर पर्सन, श्रीमती देवयानी खोबरागड़े,
and she's our ambassador, I think, to Laos or Cambodia. So she'll also be in that. So that is on the 14th. We'll send you the links. There was a big case there. It's a very interesting case. There was a man called Preet Parara. He was the district attorney in New York and very famous for indicting people of South Asian origin. So he was the one who put Rajat Gupta of the insider trading fame and one of the founding partners of McKinsey, Mr. Rajat Gupta, into jail. And there was a fund manager, Mr. Raj, who had come from Sri Lanka. And he put a case against Devyani Khobragade for supposedly exploiting her servants. So all that happened. She was body searched and all. It was a big scandal. Anyhow, but she's a member of the Indian Foreign Service, so she'll also participate. Then on the 13th, it's our own program. And it's a very important program. I don't know if some of you remember Dr. Akash Singh Rathore. Yes. So he was, I think, a fellow here for the briefest time in the history of the fellows of IIAS. Only for 1 month or 2 months he stayed. And the reason is either the food did not suit him or the accommodation did not suit him. But he left. Of course, he didn't take a single penny from us. He worked for about 2 months and we never saw him and then he left. Anyhow, but he's brought out a five-volume book called Quest for Justice. Five volumes published by Oxford University Press. It's an edited series, Dr. B. R. Ambedkar and the Quest for Justice. So we want to launch that. He'll give a talk and we will have Dr. Sanjay Paswan, who is member of the Lok Sabha, as well as the Minister for State for Human Resource Development in the Vajpayee government, if I'm not mistaken. So he'll participate, and in addition, we'll have three discussants: Professor Chahal, whom I don't see, and then Siddhartha, who wants to talk about engaged Buddhism, and Abhinav Prakash, he's a young scholar. He teaches in SRCC. So this is on the 13th from 3 to 5. And I think day after tomorrow, on the 9th, we are going to have another book discussion. Three new books have come out by people who have nothing to do with the RSS, but they've all written on the saffronization, so to speak, of what's happening in the polity. So one is by Rajesh Roshan, not Rajesh Roshan, Roshan, what is his first name? Who is the founder of Op Ind, you can just look up his name. I had even tweeted Rahul Roshan. He's written a book, and it's called what is it called? We tweeted it. Non-Sanghi, Sanghi who is a non-Sanghi? Sanghi who is a non-Sanghi? हाँ संघी हु नेवर वेंट टू दिस शाखास वो एक इट्स एन ऑटोबायोग्राफिकल स्टोरी इट्स वेरी इंटरेस्टिंग आई हैव द बुक देन अनदर बुक बाय एम के राघवेंद्र ऑन ऑन द हिंदू नेशन ओके दैट्स बीन पब्लिश बाय ब्लूम्सबेरी राहुल रोशन बुक इज पब्लिश बाय रूपा एंड द थर्ड बुक इज बाय प्रोफेसर बद्री नारायण इट्स अ वेरी गुड बुक आई रेड इट called The Republic of Hindutva. And that's an academic book. The other two books are less scholarly. I mean, this one is based on field work, and he tries to understand what is the reason for the growing appeal of the ideology. He's done field work. So we're going to discuss these three books. The authors are going to join us. This will be on the day after tomorrow. So everybody's invited. Day after tomorrow, Friday. Oh, tomorrow. Thank you, sir. That's going to be tomorrow. Thank you. I'm still thinking it's Wednesday. It's not Wednesday, it's Thursday. So this will be on Friday, okay? So hope to, have a lively discussion tomorrow. And with these words, I once again welcome Professor Purohit and also the chair today, Professor Balram Shukla. Sir, kindly take your seat and start the proceedings. I'll join from upstairs. We have some pending issues still. Salaries of some people have not been paid.
And as you all know, our secretary has been tested COVID positive. So we wish him a speedy recovery. Yeah, he's in quarantine in an army facility. And of course, many checks have not been signed. There's a lot of chaos. But anyhow, we wish him a very speedy recovery. Hope he joins us soon after the quarantine period. But it's, I think, a warning for all of us to be careful. I mean, keep social distancing. And we've got a COVID warrior. I'm happy to see Alkaji back. How do you feel? You're fully very good. But kuch asar hai, kuch after effects, fatigue, kuch bhi nahi hai, breathing. Back to my practice, which is my test for for your own fitness. Yeah. Anyhow, I think we should all be very careful, and we've closed down the Institute for Tourists, as you know, because of this. So it's not a disease that we should take lightly, because iske baare mein kisi ko samajh hi nahi hai theek se iske after effects kya hai ya कौन से शरीर के भाग को ये अफेक्ट करता है, हमें इसके बारे में जानकारी बहुत ही कम है. तो अल्प जानकारी के आधार पे हम कुछ सावधानी कम न करें, यही यही मेरी प्रार्थना है आप सबसे. बहुत बहुत धन्यवाद. आइए सर. अंगीकरण भुवनम यस्य वाचिकं सर्वभाग्यम आहार्यं चंद्रतारादि सभी उपस्थित आदरणीय वर्ग के नमस्कार. आज हमारे सर्वप्रिय और आदरणीय प्रोफेसर डी आर पुरोहित जी जो राष्ट्रीय अध्येता हैं, उनकी इस अध्येतृत्व में अंतिम प्रस्तुति है. और आज बड़ी ही प्रसन्नता का विषय ये है कि आज पुरोहित जी का जन्मदिन भी है, प्रोफेसर पुरोहित का. इन्होंने रोक दिया था. जैसा कि हमें पता है, सर ने भी बताया कि प्रोफेसर पुरोहित का कार्य जो है वो उत्तराखंड के जो का जो लोक मंच है उसके उसकी जितनी सामग्री लोक से ली गई है उसके उसके संबंध में विशेष अध्ययन ये है. और थोड़ा सा नाटक के विषय में, क्योंकि नाट्य जो विधा है बहुत ही महत्वपूर्ण विधा है. कहा गया है कि जितनी भी कलाएं हैं, चाहे चित्रकला हो या नृत्य कला हो, सभी कलाओं में सबसे ऊपर जो कला है वो काव्य कला है. तो कला सीमा काव्यम, कलाओं की सीमा है कविता. और कविता में जितनी विधाएं हो सकती हैं, गद्य पद्य को हम सभी कविता के अंतर्गत मानते हैं, संस्कृत में जो है काव्य के अंतर्गत प्रोज पोएट्री सारी चीजें आती हैं. तो काव्येषु नाटकम रम्यम, कविता जो कविताओं के सभी विधाओं में सबसे ज्यादा रमणीय जो होती है वो नाटक की विधा होती है. ऐसा क्यों है कि नाटक जो है, ड्रामा जो है, वो इतना अधिक रमणीय माना जाता है? वस्तुतः कविता जो है वो रस, उसका मूल उद्देश्य जो है वो रस है, रस की निष्पत्ति है. और नाटक जो विधा है उसमें बिल्कुल अविच्छिन्न रूप से रस की निष्पत्ति हुआ करती है. जैसे हम अगर कोई कविता पढ़ें, अगर रामायण सुने, तो हमें कल्पना करनी पड़ती है राम और सीता की. लेकिन नाटककार ऐसी व्यवस्था करता है कि हमारे सामने वो सारी चीजें उपस्थित हो जाती हैं, जिसके नाते हमें कम से कम कल्पना करनी पड़ती है और ज्यादा से ज्यादा इंद्रियों का वहां प्रयोग होता है. हमारे कान भी सुन रहे हैं, हमारे आंख, तो विजुअल और ऑडियो विजुअल दोनों तरह की चीजें होती हैं. तो जैसा कि कहा गया कि नाटक जो है वो एक कंपोजिट आर्ट है, इसका मतलब है कि बहुत सारी कलाएं उसमें उपस्थित रहती हैं. कालिदास
ने अपने विक्रमोर्वशीयम में कहा है कि नाटक सबसे अधिक प्रसिद्ध और लोकग्राह्य इसलिए है क्योंकि भिन्न भिन्न रुचि वाले लोग जो हैं वो एक जगह सारी चीजों को प्राप्त कर सकते हैं। नाट्यम भिन्न रुचेर जनस्य बहुधा प्येकम समाराधनम, अकेला वो समाराधन सबका कर सकता है। तो भरत ने भी कहा है कि जो नाटक है, नाटक की विधा जो है, जब नाटक की उत्पत्ति हुई तो भिन्न भिन्न स्थानों से चीजें ली गई। जग्राह पाठम ऋग्वेदात, ऋग्वेद से पाठ लिया गया, यजुर्वेदात अभिनयान, यजुर्वेद से अभिनय लिया, सामवेद से रस, तो सब मिला करके। और हमारा संस्कृत जो थिएटर है वो केवल संस्कृत का नहीं है वस्तुतः, वो जितना संस्कृत का है उससे ज्यादा कहीं लोक का है, प्राकृत का है। ये तो विदेशियों ने कहना शुरू कर दिया संस्कृत ड्रामा, कीट्स ने लिख दिया संस्कृत ड्रामा। वस्तुतः नाट्य शास्त्र में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है कि संस्कृत का ड्रामा लिखा जा रहा है। तो आज जो है वो उसी उत्तराखंड का जो लोक नाट्य है, वो जगन्नाथ बोल दीजिए है। उस लोक नाट्य का के कितने कितनी सामग्रियां लोक से ली जाती हैं, गीत संगीत कथाएं इतिहास सारी चीजें ली जाती हैं। इसके अतिरिक्त सर का एक बहुत सुंदर रसानुभूति पर भी चर्चा करेंगे, और रसानुभूति का एक विशेष प्रकार सर ने ही बताया हमें कि पात्र जो है वो आविष्ट, उसमें आवेश हो जाता है, जो जो अनुकार्य है, जो कैरेक्टर है, उसका आवेश हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? रस सिद्धांत को बहुत सारे लोग कहते हैं कि आउटडेटेड हो गया, या 12वीं शताब्दी के बाद वो रस जो है हो गया, लेकिन वस्तुतः ऐसा नहीं है। 17वीं शताब्दी में जो पंडित राज जगन्नाथ हुए हैं, शाहजहां ने जिनको पंडित राय की उपाधि दी थी, उन्होंने रस की क्या का जो लक्षण दिया है वो भग्नावरणा चिदेव रसा। हमारा अपना चैतन्य जो है, कॉन्शियसनेस है, वही रस है। उसमें जब हमारे कन्फाइनमेंट्स जो हैं, आवरण जो हैं, वो हट जाते हैं, हट जा तो हम स्वाकार अवद अभिन्नत्वेन आयम आस्वाद्यते रसः। तो हम अपने आत्मा की तरह, जैसे व्यक्ति, जैसे योगी आत्मा का रियलाइजेशन करता है, उसी प्रकार वो आत्मतया ही रस का आस्वादन करता है। तो रस जो है वो और रस आत्मा को आनंद स्वरूप माना जाता है, इसीलिए रस जो है वो आनंदात्मक होता है। तो जब वैयक्तिकता का आवरण उठता है, डी इंडिविजुअलाइजेशन होता है, साधारणीकरण होता है हमारे हमारे स्थायी भावों का, तो वो स्थायी भाव ही रस के रूप में परिणत हो जाते हैं। स्थायी भावो रसस्पृतः। और फिर प्रश्न उठता है कि हम हमेशा रस का अनुभव क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि हम सामान्य लोक व्यवहार में अभिनव गुप्त ने 7 प्रकार के रस विघ्नों की चर्चा की है। बहुत सारे विघ्न ऐसे होते हैं जो आ जाते हैं, नहीं अन्यथा हम निरंतर रस की रस का आस्वादन कर सकते थे। तो नाटककार क्या करता है? विभाव, अनुभाव, संचारी भाव इत्यादि का एहतमाम करता है, इंतजाम करता है, जिसके नाते वो जो रस विघ्न है वो दूर हट जाते हैं और हम अपने इंडिविजुअलिटी को पार कर पाते हैं। और एक जनरलाइज्ड जब चीजें हमारी हो जाती है, स्थायी भाव रति तो हमेशा हमारे अंदर है, लेकिन वो जब जनरलाइज्ड हो जाता है तो वो श्रृंगार के रूप में परिणत हो जाता है। तो वस्तुतः हमारी आत्मा के आवरणों का हटना ही रस का प्रादुर्भाव है। और वो इस तरह से जब प्रादुर्भूत हो जाता है कि बहुत सारे पात्र और दर्शकों में से भी उसके साथ एकाकार हो जाते हैं, और वो पोजिशन की स्थिति भी बहुत बार आ जाती है जैसे सर ने बताया है। तो ये परियोजना भी रसानुभूति और इसके विषय में भी विशेष चर्चा करेगी, तो मैं इससे ज्यादा नहीं कहूंगा। सर इस विषय में विशेष चर्चा करेंगे, लेकिन मुझे बड़ी प्रसन्नता होगी कि मैं सर के बारे में कुछ पंक्तियां पढ़ूं। सर से जब मेरी पहली मुलाकात हुई तो मुझे लगा कि सर संस्कृत के हैं, फिर बाद में पता चला कि नहीं, सर तो लगता है कि परफॉर्मिंग आर्ट्स के हैं, उसके बाद में लगा मुझे कि आप अंग्रेजी विभाग के हैं। तो मैं ज्यादा समय न लगे इसलिए इसमें पढ़ ही देता हूँ। Professor D.R. Purohit has been a professor of English and performing arts as
हेमवती नंदन बहुगुड़ा गढ़वाल यूनिवर्सिटी श्रीनगर उत्तराखंड. ही हैज टू हिज क्रेडिट सुपरविजन ऑफ डजन्स ऑफ पीएचडी एंड एमफिल डिसर्टेशंस इन इंग्लिश लिटरेचर एंड थिएटर. ही हैज रिटन 37 प्लेज और स्वयं नाटककार हैं. नाटकों में उन्होंने अभिनय किए हैं और नाटकों के निर्देशन किए हैं. मुद्रा राक्षस के लिखने वाले विशाख दत्त हैं, उन्होंने कहा कि एक बहुत बड़ा जो राजनैतिक व्यक्ति होता है उसके सामने जितनी पेचीदगियां होती हैं उतनी ही पेचीदगियां एक नाटककार के सामने होती हैं, क्योंकि पूरी कथा का वो कहते हैं कि कर्ता वा नाटकाना विमम अनुभवति क्लेश मस्मद विधो वा. या तो राजनेता इस तरह का क्लेश या तो नाटककार इस तरह का क्लेश अनुभव कर सकता है. So 37 plays and produced more than 25 of them has published books and research papers after conducting serious field researches. Professor Purohit has been visiting professor in Heidelberg University, Germany in 2009 and a Baden-Württemberg fellow in South Asia Institute, Heidelberg University in 2018 and 19. He has widely lectured in Indian universities and public platforms. He has also made presentations at Hamburg, Heidelberg, Marburg, Tübingen universities and of Germany and Princeton, Pittsburgh, Iowa, Madison, Cleveland universities of US. So, और बहुत सारी चीजें आपके बारे में बताने को हैं और पढ़ने को हैं. लेकिन मैं आप लोगों के बीच में सर और आपके बीच में किसी भी तरह का व्यवधान नहीं उत्पन्न करूंगा. आप सेंटर फॉर फोक परफॉर्मिंग आर्ट्स के संस्थापक निदेशक रहे हैं. 200 सम्मान आपको प्राप्त हो चुके हैं, जिसमें चंद्र सिंह राही सम्मान, मोहन उप्रेती सम्मान, चंद्र कीर्ति सम्मान, 500 शोध पत्र आपके प्रकाशित हैं और उत्तराखंड की लोक समृद्धि पर अनेक वृत्तचित्र आपने बनाए हैं जो कि बड़े ही महत्व के हैं, क्योंकि वे उसके डॉक्यूमेंटेशन और हमेशा उसको सुरक्षित रखने के लिए जो समाप्त होती हुई कलाओं के निरंतर सुरक्षा के लिए आपने बहुत सारा काम किया है. आपको हम बहुत ही आदर पूर्वक आमंत्रित करते हैं अपना. इसके साथ संजय पांडे जी हैं जो प्रोफेसर हैं वही हेमवती नंदन बहुगुड़ा विश्वविद्यालय में, आपका विशेष स्वागत. ये खुला हुआ है, इसको आगे कैसे बढ़ा दिया मुझे बता. आप आगे आ जाए उसको हटाए दे, मरेंगे मरेंगे बचेंगे जो भी होते हैं. मुझे इसको आगे कैसे बढ़ाना, पीछे कैसे वीडियो चलाना हो तो आवाज आएगी. वीडियो में आगे बैठ जाए मैं यही हूँ सुन. जी तो फॉरवर्ड करना होगा तो हमने ये वाला बटन दबाना है आगे बार. ठीक है, बैकवर्ड ठीक है, ऊपर है वो आपको बताता रहेगा आप स्लाइड में. ठीक है, पीछे जा. ठीक है, वर्णनाम अर्थ संग्रह नाम प्रसारण चंद्र सावती
मंगलानाम च कर्तारो वंदे वाणी विनायक हो। यहाँ पर उपस्थित हमारे परम आदरणीय निदेशक, संस्थान के निदेशक, जो अपने आप में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के विद्वान हैं, यहाँ पे मेरे बुजुर्ग गुरु समान प्रोफेसर एमपी सिंह, प्रोफेसर हाडा और जितने लोग यहाँ पे उपस्थित हैं, और कुछ लोग ऑनलाइन भी दिख रहे हैं, सारे हमारे फेलोस, सबको हाजिर नाजिर करते हुए मैं अपनी बात शुरू करता हूँ। मेरे अध्यक्ष आचार्य बलराम शुक्ल, जिनका मैं बहुत बहुत सम्मान करता हूँ उनके ज्ञान के लिए, और मुझे उनको देख के ये आशा होती है कि हमारा भविष्य बहुत सुरक्षित है, संस्कृत का भविष्य बहुत सुरक्षित है। उनके जैसे विद्वान अगर इस देश में इस पीढ़ी के हो रहे हैं तो बहुत सुरक्षित है देश में संस्कृत का भविष्य। यहाँ पे मेरे साथ रहे असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर संजय पांडे, जो श्रीनगर से आए हैं लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए, और मेरे साथी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से, क्या शुभ नाम आपका? रवि कुमार जी तबले पे, आप थोड़ा थोड़ा, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा लेक्चर उसके साथ म्यूजिक आप लोगों को सुनाएंगे उत्तराखंड का। तो मैं यहाँ पे जो मेरा प्रोजेक्ट है, अक्सर लोग ये बात करते हैं कि जब कोई प्रोजेक्ट हो तो उसमें, क्योंकि ये फोक थिएटर है, इसमें अपना ग्रोटोवस्की भी आए, स्टानिस्लावस्की भी आए, मेयरहोल्ड भी आए, यूजीनियो बारवा भी आए, रिचर्ड सेगनर भी आए, विक्टर टर्नर भी आए, वान गेनेफ भी आए, लेकिन मैंने इनको किनारे रखने की कोशिश की है। मैंने उनको पढ़ा है, बहुत पढ़ा अपने थिएटर के लिए, लेकिन उनको किनारे रखने की कोशिश की है, उसे पूरा घालमेल हो जाता है। तो मेरे आदर्श फोक थिएटर को एनालाइज करने के लिए रहे हैं सुरेश अवस्थी, जिन्होंने ड्रामा द गिफ्ट ऑफ गॉड्स लिखा है, या बलवंत गार्गी रहे हैं, या कपिला वात्स्यायन रही हैं, या प्रसन्ना रहे हैं, या अपने उसे चंपक लाल जी थे पिछली बार जिन्होंने उस पर लिखा, उस पर भाष्य नाटकों पे अपना पूरी किताब छापी है। तो इन लोगों के जो उनका उन्होंने जो कुछ किया है उसी उसी लाइन पे मैं आगे काम करने की कोशिश कर रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात है जो हमारे भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है, और जिस उसके आगे जितने वाद चले हैं, अनुमितिवाद चला, व्यक्तिवाद चला, या ध्वनि ध्वन्यालोक का जो ध्वनि की जो अभिव्यंजनावाद चला, इसी के आधार पे मैं अपने उसको एनालाइज करूँगा। और ये कोई वेस्टर्न थिएट्रिकल एनालिसिस बिल्कुल नहीं होगा, ये मैंने कोशिश की है और इसको मैं उसको धीरे धीरे समेट रहा हूँ। मैंने ये सोचा था कि मैं हिमाचल के लोक नाटकों, जैसे विजय कुमार जी से कई बार बात की कि मुझे करियाला दिखा दीजिए, मैंने कहा कोई धाजा दिखा दीजिए, बांठड़ा दिखा दीजिए, किसी को हुआ होरिंग फो दिखा दीजिए, भगत दिखा दीजिए, हरण दिखा दीजिए, हिरणनेत्र दिखा दीजिए। और इस साल मेरी पूरी मेरा पूरा प्रोजेक्ट था कि मैं उनको देखूंगा, लेकिन दुर्भाग्य से मैं उनको कोरोना की वजह से देख नहीं पाया। और मेरा रिसर्च का हमेशा ये अप्रोच रही है कि मैं सेकेंडरी सोर्सेज पे कभी भी रिसर्च नहीं करता। वैसे मेरे पास तुलसी रमण जी की पूरी किताब है, मेरे पास ओसी हांडा की किताब है, 5-7 और भी किताबें जिसमें हिमाचल का जितना फोक थिएटर सब लिखा हुआ है, लेकिन मैंने उसको सेकेंडरी सोर्सेज पे, थिएटर जैसे विषय पे हम रिसर्च करके लिख दें तो ये बहुत ईमानदारी नहीं होती, इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया। मैंने शुरू में सोचा था इसको भी करूँगा, उसको मैंने छोड़ दिया। अब मैंने सिर्फ सेंट्रल हिमालय, उत्तराखंड सेंट्रल हिमालय कहते हैं, जो नेपाल बॉर्डर से शुरू होकर के हिमाचल बॉर्डर तक है, उसको मध्य हिमालय कहते हैं। वेस्टर्न हिमालय इसमें से शुरू हो गया हिमाचल से, तो ये ईस्टर्न हिमालय अलग हुआ, तो इसको बीच वाले को मैंने, इसको हमारे उत्तराखंड को सेंट्रल हिमालय भी कहते हैं, ज्योग्राफिकल यूनिट सेंट्रल हिमालय है। और सेंट्रल हिमालय में वो एरिया जो पहाड़ में, उत्तराखंड के पहाड़ में, क्योंकि उत्तराखंड के मैदान में हमारे पास रुड़की भी है, हमारे पास हरिद्वार भी है, हमारे पास उधम सिंह नगर भी है, वहाँ का जो थिएटर है वो जो है मेनलैंड थिएटर है, सेंट्रल इंडियन
मेनलैंड थिएटर है, जैसे आप कहेंगे नौटंकी, नौटंकी होती है वहाँ, नौटंकी वो हमारा पार्ट नहीं है। वहाँ पर एक खास किस्म की रामलीला होती है, वो हमारा पार्ट नहीं है। हमारा मेरे रिसर्च का जो एरिया है वो पहाड़ की रामलीला है, और ये वो अपने किस्म की अलग से पहचान बनाने वाली रामलीला है, जिसमें पूरी दुनिया में उसकी पहचान है। इंदुजा अवस्थी ने उसको बाकायदा अपनी पुस्तक में रामलीला परंपराओं पे उसका विशेष उल्लेख किया है। तो इस तरह का मेरा एरिया है स्टडी का, और मैं ये माफी चाहता हूँ, मेरे बीच में बीमार हो जाने की वजह से मैं इसको बहुत जल्दी इस काम को निपटा नहीं पाया। मेरे पैरों में, कमर में बहुत दर्द हो गया था, तो लेकिन मैं फिर कोशिश कर रहा हूँ इसको वाइंड अप करने का। आप ये सामने जो पहला चित्र देख रहे हैं, ये हमारा अरीना थिएटर है उत्तराखंड का। इसमें कोई अलग से थिएटर की व्यवस्था नहीं है, ये अरीना है। लेकिन अरीना अपने आप में इतना खूबसूरत है, ये चमोली जिले के गोपेश्वर टाउन में, गोपेश्वर गांव का अरीना थिएटर है। एक बार ये टूट गया था, एक मकान टूट गए थे, उन्होंने दोबारा उसको रेट्रोफिटिंग की उस मकान की, और उसको ठीक वैसे ही बनाया जैसे वो एक जमाने में हुआ करता था। तो इस जगह पे जगह जगह से देव यात्राएं आती हैं। उत्तराखंड में देव यात्राओं का बहुत महत्व है, जैसे हिमाचल में, तो जितनी यात्राएं हिमाचल में आती उससे ज्यादा उत्तराखंड में देव यात्राएं चलती है। आपके यहाँ तो गोगा पीर की यात्रा चलती है, यहाँ कई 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 यात्राएं चलती हैं। तो वो यात्राएं यहाँ पे इस मंदिर में आके अपना प्रदर्शन करते हैं। कुछ तो उनका रिचुअल डांस होता है, उसके बाद 3 घंटे का नाटक होता है यहाँ पे बैठ करके। ये परंपरागत है, कोई माइक नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं लगता है। गोल घेरे में लोग बैठते हैं, उसको सुनते हैं। आज की डेट में भी माइक का इस्तेमाल नहीं होता, वो कहते हैं माइक का इस्तेमाल वो लोग नहीं करेंगे, उसके फोक सिंगर्स हैं। तो मैं सोचता हूं कि इसी जो ये दिख रहा है जाग की यात्रा है डॉक्टर संजय, एक इसी से शुरुआत करने के लिए गणपति गणेश जो मुखौटा पहन के आते हैं, अभिनय करते हैं, उसी का एक गीत गणपति गणेश का सुना दीजिए दादा बैठे, क्योंकि हम लोगों ने इसके कई नाटक मंचन भी उनका किया। रंगलाल तति बर्नल माता जी उपाय गौरी का पुत्र है। कोई बात नहीं, जोड़ दीजिए। ये मुखौटा पहन करके गणपति गणेश गणेश का डुप्लीकेशन करते हैं, उसमें परफॉर्मेंस होती है। तो ये इसमें 24 नाटक होते हैं, और 24 नाटकों में से जो देव यात्राएं होती हैं, उन 24 नाटकों में से एक नाटक गणपति गणेश का भी होता है। और सबसे पहले नारद अवतरित होते हैं, फिर उनको आमंत्रित करने वाले नागलोक के प्राणी अवतरित होते हैं, वैधि वैदा, और फिर गणपति गणेश आते हैं, और फिर बहुत सारे नाटक होते हैं। बहुत लंबा ये प्रक्रिया है।
इसमें मैं नेक्स्ट दिखाता हूँ कहाँ पे है। यस, ये मैंने आपको इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन बताया उत्तराखंड का, आप ये देख लीजिए उस किनारे उधर काली नदी है नेपाल पे लगी हुई और इधर टोंस नदी हिमाचल से लगी हुई। और उत्तराखंड की जो कल्चर और उसकी कलाएं हैं उसकी एक विशेष उसको समझने के लिए आपको उसको घाटी घाटी के अनुसार समझना पड़ता है। एक घाटी में कुछ है दूसरी घाटी में बदल जाता है और घाटी घाटियों में पश्चिम से पूरब से चलते चलते पश्चिम में बहुत कुछ बदल जाता है। इसलिए जब भी मैंने अध्ययन किया तो वैली वाइज स्टडी की है कि किस वैली में कैसा। ये चार धाम हैं, ये क्लासिकल कल्चर आप जानते हैं इसका प्रभाव है। ये माना जाता है कि उत्तराखंड में शंकराचार्य जी के आने के बाद एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया और उसके साथ जो यात्री आए जो ब्राह्मण आए जो क्षत्रिय आए जो वैश्य आए जो शिल्पकार आए वो यात्रा में आ गए जाके बस गए थकेड़ो हो गए थक गए। और थकेड़ो उनको थकेड़ो कहा जाता है, बहुत सारी जातियां हैं सर महाराज से भी बहुत सारे थकेड़ो हैं। ये कुछ तो राजा के साथ आए और ये देखिए मिलन वहां पे दो तरह की क्लासिकल और फोक कल्चर का है। बड़ा एक बहुत बड़ा उत्सव होता है वहां पे माता मूर्ति का बद्रीनाथ में। और बद्रीनाथ में ये माना जाता है भगवान बद्रीनाथ का कि माता जी जो है वो माणा की है जो बगल का गांव है, क्योंकि ये माना जाता है जो भगवान बद्रीनाथ का विग्रह है उसको बौद्धों ने नारद कुंड में फेंक दिया था, उसको नारद कुंड में फेंक दिया था, बाद में उसको रिट्रीव किया गया। लेकिन उसको उससे पहले उसको लाने वाले जो लोग थे, अब देखिए ऐतिहासिक क्या कनेक्शन है प्रोफेसर सिंह आपका ध्यान चाहूंगा, ये कहते हैं कि भगवान बद्रीनाथ थोलिंग मठ में रहते थे और थोलिंग मठ में बोन धर्म के पतन के बाद जो नया बौद्ध धर्म आया ये वायलेंट किस्म का था और बड़ा नॉन वेजिटेरियन किस्म का रिलीजन था बौद्ध धर्म, उससे बचने के लिए बद्रीनाथ को ये माणा के मोल्फा लोग मोल्फा जाति के ट्राइबल अपने घोड़े में अपने वो जो वहां की गाय याक होती है उसमें बिठा करके लाए और उन्होंने दोबारा वहां पे स्थापित करवाया उसको। इसलिए भगवान बद्रीनाथ की माता का स्थान है माणा, तो हर वर्ष भाद्रपद में माता मूर्ति का मेला होता है जिसका स्वागत ये ट्राइबल लोग करते हैं और बद्रीनाथ जी वहां पे अपनी डोली के साथ बाकायदा वहां पे जाते पहुंचते हैं। ये इंटरेस्टिंग है। ये और भी हमारी परंपराएं बाद में वैष्णव धर्म काफी बाद में आया प्रोफेसर शुक्ला, पहले वैष्णव धर्म नहीं कम था हमारे यहाँ नहीं था, बहुत बाद में आया शंकराचार्य जी के साथ वैष्णव धर्म की एंट्री भी। ये एक अपना हमारे जो लोकल नंदा देवी का एक कल्ट है, बहुत बड़ा कल्ट है, 13 जिलों में से 9 जिलों की अधिष्ठात्री देवी प्रिजाइडिंग डेटी नंदा है। और नंदा का हर साल तो उत्सव होते ही गांव गांव में, लेकिन 12 साल में एक बहुत बड़ी यात्रा निकलती है नंदा देवी राजा, तो उसपे मैं विस्तार से आगे बताऊंगा क्योंकि वो नंदा के मायके और ससुराल जाने वाले मिथक का पूरे पूरे मिथक का एक इनएक्टमेंट है दोबारा, इसलिए नंदा देवी महत्वपूर्ण। ये आपके बिल्कुल हिमाचल प्रदेश के लोग महासू को जानते हैं, महासू का मंदिर हनोल में है टोंस घाटी में है, ये बहुत बड़ा कल्ट है नंदा देवी के बाद महासू का कल्ट है। और यहाँ पे भी रंगमंच की बहुत सारी विधाओं का मंचन होता है, स्वांग भी होते हैं हारिया भी होता है हिरण भी होता है, यहाँ तो हिरण और हिरणेतर होता है हिरण होता है, बहुत कुछ मिलता जुलता है। ये उसका मंदिर है क्या कहते हैं नाग का मंदिर, नाग कल्ट बहुत बड़ा कल्ट था उत्तराखंड में, वो 360 ईस्वी से शुरू होता है और तीसरी ईस्वी तक चलता है नाग, नागों का रूल था वहां पे उत्तराखंड में, इसलिए नाग का आप कल्पना नहीं कर सकते कि नाग कहाँ कहाँ है। विष्णु भी नाग बन जाते हैं कभी कभी, वहां राम भी नाग बन जाते हैं, तो नाग और विष्णु में ये अदला बदली होती रहती है। ये एक ऐसा मंदिर है जिसमें नागों द्वारा बनवाया मंदिर है, लाखों लाखों शिवलिंग बनाए थे और अब जहां पे भी खोदो एक शिवलिंग मिलता है, उस जमीन में जहां पे खोदो एक शिवलिंग मिलता है, तो लाखा मंडल कहते हैं, लाखों जहां पे मूर्तियां हैं।
अब हिस्ट्री में थोड़ा सा उत्तराखंड की हिस्ट्री, पिछली बार हितेंद्र पटेल जी ने कहा था आपने इतना बड़ा प्रेजेंटेशन किया इसमें हिस्ट्री का कहीं जिक्र ही नहीं किया, तो थोड़ी सी मैं हिस्ट्री बताता हूं। ये 6th century BC से शुरू होता है नागों का राज्य, नाग और पुनिंद, जो लोग हिस्ट्री पढ़े हुए हैं वो जानते हैं नाग और पुनिंद कौन थे। मैं बहुत ज्यादा नहीं जानता हूँ नागों के बारे में, पुनिंदों के बारे में, लेकिन उनका रूल था। और 200 बीसी से 300 क्रिश्चियन एरा तक पुनिंद लोगों ने राज किया, और अमोघ मूर्ति उसके क्वाइंस वहां पे मिले हैं, हमारे आर्कियोलॉजिस्ट ने ढूंढे हैं। और 560 से 630 क्रिश्चियन एरा तक पौरवों का राज्य रहा, और 700 क्रिश्चियन एरा से बसंत देव, फाउंडर ऑफ कत्यूरी डायनेस्टी, यहां से हमें इतिहास मिलना शुरू हो जाता है। आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, कॉपर प्लेट्स मिलनी शुरू हो जाती है। इन कत्यूरियों की 5 कॉपर प्लेट्स मिली है अलग अलग कत्यूरियों की, और उसमें ये वर्णन है, कत्यूरी कहते हैं कि मैं फलां फलां सुभिक्ष राजदेव, उद्भट राजदेव, आसंतित राजदेव, भगवती नंदा का परम भक्त, फलां फलां ब्राह्मण को या फलां फलां क्षत्रिय को ये जमीन दान देता हूं। और वो संस्कृत में लिखा हुआ है, वो जो प्लेट से कॉपर प्लेट संस्कृत में है। और बड़ा इंटरेस्टिंग है कि आसंति देव कॉपर प्लेट में तो मिलता है, लेकिन हमारे जो फोक सिंगर चैत्र के महीने में बसंत के गीत गाते हैं उन गीतों में भी आसंति देव का जिक्र मिलता है। मैं डॉक्टर संजय पांडे से कहूंगा एक लाइन उस गीत की, जो हमारे ड्रमर्स गाते हैं, जो हमारे बैलेडियर्स गाते हैं, इसमें गायक कह रहा है कि मैं आसंति देव के आसंति देव राजा के राज्य में गा रहे हैं, हम बासंती देव राजा के राज्य में गा रहे हैं, हम सौरारू के राज्य में गा रहे हैं, हम गौरारू के राज्य में गा रहे हैं। इस तरह का वर्णन इन गीतों में देखिए, कहां से कहां को रिलेट हो रही है हिस्ट्री से, फोक कहां को रिलेट हो रहा है। ये इसकी कत्यूरी डायनेस्टी, ये एक जमाने में गढ़वाल और कुमाऊं दोनों में यही डायनेस्टी थी, और बाद में जाके इसके दो भाग हो गए। उन्होंने एक हिस्सा दान किया, एक बेटी की शादी की कन्नौज, आपके राजस्थान के कन्नौज, पूरे एक जमाने में कन्नौज को पूरा राजस्थान ही मानते थे। आपके जो लेख मैंने आपको दिया था हाडा साहब, उसमें कन्नौज से आया था एक राजा कनकपाल, तो कनकपाल से राजा भानु प्रताप ने अपनी बेटी की शादी करके फिर उसका एक हिस्सा कनकपाल को दे दिया, और अपने आप को चले गए, शिफ्ट हो गए बैजनाथ कुमाऊं की तरफ, दूसरे वाटरशेड में। और दूसरे वाटरशेड में जब वो बस गए तो उसके बाद इसके दो हिस्से हो गए इस राज्य के, एक कुमाऊं का राज्य हो गया, एक गढ़वाल का राज्य हो गया, नहीं उससे पहले ही राज्य था। उसके बाद 1175 में नेपाल के अशोक चल ने पूरे के पूरे कुमाऊं पे कब्जा कर दिया था। हमारे उत्तराखंड में नेपाल का बहुत बहुत सारे आक्रमण हुए हैं, और हम अपने को बहुत धन्य मानते हैं कि हमारा इतना बड़ा देश है, इस देश की जो ताकत है वो हमारे साथ है, इसलिए हम नेपाल के आक्रमण यहाँ पे कम होते हैं। लेकिन अब नेपाल के लोग, बहुत सारे लोग हमारे यहाँ रहते हैं, बड़े प्यार से रहते हैं। और उसके बाद
1360 में एक बड़ा हिस्टोरिकल चेंज हुआ। यहाँ जो झूसी इलाहाबाद के पास कोई चंद डायनेस्टी थी, उसके राज कुंवर को कत्यूरियो ने अपनी बेटी दी और उसको कुमाऊं का एक हिस्सा दे दी। तब से वहां चंद राजाओं का राज्य हो गया और चंदों और पालों में दोनों दामादों के राज्य थे, ये लड़ाई शुरू हो गई। और लोग कहते हैं कि इन दोनों क्षेत्रों में लड़ाई थी, कोई नहीं थी, लड़ाई राजाओं की थी, हमारी नहीं थी। यस, फिर दोबारा एक आक्रमण उत्तराखंड के सेंट्रल हिमालय पे हुआ। 1791 पे कुमाऊं को गोरखा लोगों ने कब्जा कर लिया पूरा का पूरा। देखिए उसका बहुत असर है हमारे साहित्य पे, हमारे गीतों पे, बहुत सारा असर इस हिस्ट्री का आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि चंदों का मैं आगे बताऊंगा थिएटर पे कहाँ पे असर आया। 1803 में इतना बड़ा भूकंप आया कि पूरा पूरा गढ़वाल तबाह हो गया, 70% पॉपुलेशन चली गई। इसलिए जब गोरखा लोग आए, नेपाली लोग आए, उनको रास्ते में कोई रेजिस्टेंस नहीं मिले। 1804 में गोरखा रूल हो गया पूरे पूरे गढ़वाल में। वहां का एक राजा लड़ते लड़ते देहरादून के खुड़बुड़ा में मारा गया और गोरखाओं का रूल हो गया। फिर अंग्रेजों को इस सेंट्रल हिमालय में इंटरेस्ट आया, क्योंकि चाइना बॉर्डर से लगा हुआ था। उन्होंने यहाँ के राजाओं को ढूंढा जो भाग के कहीं छुपे हुए थे, उनसे बात की कि हम तुमको आर्मी देते हैं, तुम्हें हमारे साथ कुछ संधि करनी पड़ेगी। अंग्रेजों ने बड़ी लड़ाई लड़ी, हिमाचल तक लड़ी और गोरखाओं को बड़ी मुश्किल से वो हरा पाए। एक कुछ गोरखे तो यहाँ से भाग ही गए थे, उनको पकड़ ही नहीं पाए देहरादून में। और फिर 1815 में पराजय होके शुक्ला जी के गाँव के गोरखपुर के पास सिघोली की एक ट्रीटी हुई, संधि हुई, ट्रीटी ऑफ सिंह, आपको तो मालूम है। 18वीं सेंचुरी में पृथ्वीराज शाह नेपाल का सबसे शक्तिशाली राजा हुआ। बहुत एक्सपेंड किया, उन्होंने पूरा पूरे गढ़वाल तक फैल गए थे। वो एटकिंसन अपने गैजेटियर में लिखता है कि ऐसे फाइटर दुनिया में देखे नहीं गए जैसे गोरखास थे, उनसे उनको फतेह करना बहुत कठिन काम था। तो 1815 में फिर आधा हिस्सा अंग्रेजों ने सेंट्रल हिमालय का ले लिया, जिसको ब्रिटिश रूल हो गया जिसमें, और एक छोटा सा हिस्सा टिहरी के राजा को दे दिया, जहाँ पे टिहरी के राजा ने टिहरी झील जहाँ पे बनी हुई है वहां पे अपनी एक राजधानी बनाई। और ठीक 189 साल बाद वो टिहरी झील बन के पुनः वो राजधानी पूरा का पूरा एरिया झील में समा गया। 189 years of history of Thierry was submerged after the lake emerged there. उस झील के डूबने पे हमारे एक लोक कवि ने, देखिए कहां से इतिहास बनता, उसने एक गीत बनाया और वो गीत नेगी डीएस नेगी जी बैठे, वो गीत इतना पॉपुलर हुआ, जब टिहरी झील डूब रही थी तो डीएम ने एक ऑर्डर जारी किया कि खबरदार कहीं भी ये गीत ना बजाया जाए क्योंकि लोग घर खाली करके भाग रहे थे, वहां से निकल रहे थे। डॉक्टर पांडे, संजय पांडे, प्लीज, तो ये गीत ना गाया जाए क्योंकि बहुत ही करुण गीत था। उसमें एक बाप अपने बेटे को चिट्ठी लिख रहा है कि बेटे इस बार लंबी छुट्टी लेके आना, क्योंकि डैम के खातिर पूरा का पूरा टिहरी डूब रहा है। तेरी बचपन की यादें, वो गलियां, वो चौबारे, ठीक है, मिठाई की दुकान है, वो सारा का सारा डूब रहा है, तो लंबी छुट्टी लेके आ। टिहरी झील में जो है 200 गांव डूब गए थे, उनकी पूरी सभ्यता डूब गई थी, पता नहीं क्या क्या डूबा। प्रोफेसर शरद पांडे भी देख रहे हैं, उनको भी मैं नमस्कार करता हूँ। तो कल्चर पे ये बहुत साधारण सी बात है, कल्चर दो तरह की होती है, ठीक है।
एक तो सबसिस्टेंस पैटर्न्स होते हैं वो उसके हिसाब से कर, उसको भी लोग कल्चर एंथ्रोपोलॉजिस्ट कल्चर ही कहते हैं। हम खेती बाड़ी करते हैं, हम गाय पालते हैं, गाय जो पहली बार दूध देती है उसके दूध को संजो करके किस तरह घी बनाया जाता है, उसको किस देवता को चढ़ाया जाता है, हिमाचल वाले लोग जानते हैं, उसको चढ़ाया जाता है, वो भी कल्चर का एक पैटर्न है, सबसिस्टेंस कल्चर जो है। और हमारे यहाँ ज्यादातर एग्रो पेस्टोरल कल्चर ही है। उसके बाद नौकरियों में चले गए लोग, सबसे पहले जंगलात गए, फिर आर्मी में चले गए, आजकल बिजनेस में भी एंटरप्रेन्योरशिप में है, इसलिए हमारे पहाड़ के ज्यादातर गांव खाली हो किस दिल्ली में सबसे ज्यादा पहाड़ और बिहार के गए। बिहार में कम से कम गांव में कुछ बचे हैं, हमारे यहाँ गांव में है ही नहीं। मेरे गांव के नीचे एक गांव है, उसमें सिर्फ दो लोग बचे हुए हैं, जिसमें एक जमाने में 200 लोग होते थे, तो दो लोग उस गांव में रह रहे हैं। ये हालत गांव की अब हो गई है। तो ये सारा जो कल्चरल पैटर्न जो है ना, इकोनॉमी पे बहुत डिपेंडेंट है। अब वो बाहर चले गए तो कौन महाभारत कराएगा, कौन रामायण कराएगा, कौन कौन नृत्य कराएगा, कौन देवता देवताओं की पूजा कराएगा, सब खाली। ये स्पिरिचुअल कल्चर है, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारे फोक थिएटर के लिए और फोक जो लिटरेचर है उसके लिए। हमारे यहाँ शैव और शाक्त कल्ट थे पहले, और ये वैष्णव जो कल्ट है बहुत बाद में आया, बद्रीनाथ के साथ आया, उसके साथ माध्वाचार्य आए, उसके चैतन्य महाप्रभु आए, बहुत सारे संत आए। इन्होंने यहाँ आकर, यहाँ क्योंकि रुकते थे यहाँ, तो ऐसा था ना यात्रा में आ रहे तो 6 महीने की यात्रा होती थी, एक एक महीने एक जगह पे रुकते थे लोग, तो वहां के लोगों को सिखाते थे, उन्होंने वैष्णव धर्म और राम कथा को शुरू कराया। तो ये बहुत बाद में आया। नंदा मैंने आपको बताया, महासू मैंने आपको, महासू आपके हिमाचल के लोगों को शायद उतना पता ना हो महासू के बारे में। चार तरह के महासू हैं, चालदा, बोठा, बासिक, पवासिक, मालूम है? ये चार तरह के महासू आके वहां आए, और इस समय इतना बड़ा एरिया ये महासू कल्ट से प्रभावित है कि उस एरिया में महासू ने अगर कुछ कह दिया, उसने कोई भविष्यवाणी कर दी या कोई वाक वाणी कर दी, तो फिर उसके खिलाफ कोई नहीं जाएगा। अगर कोई इलेक्शन में उठना चाहता है तो महासू के मंदिर में जाता है, अगर महासू ने कह दिया नहीं तू नहीं उठेगा तो नहीं उठ पाएगा। तो महासू का कल्ट है, नाग कल्ट है, गोलजू है, एक न्याय के देवता गोलू है, बहुत फेमस है, निरंकार भी एक कल्ट है जिसमें कहते हैं सृष्टि की उत्पत्ति निरंकार से हुई, गरुड़ और गरुड़ी से हुई। एक कंस का कल्ट है, नाथपंथी हैं, बहुत सारे पुराने जमाने में थे, नाथ का भी बहुत असर हमारे नाटकों पे है। सोमेश्वर का कल्ट है, कर्ण का मंदिर है जो अभी भी दान देते हैं कर्ण। 22 गांव कर्ण के पास हैं, जब उनकी यात्रा चलती है तो 5 ब्राह्मणों को दान देते हैं, सोना दान देते हैं, रुपया भी नहीं, सोना दान देते हैं, क्योंकि उनके मंदिर में सोना चढ़ाया जाता है, आज भी देते हैं। और नयन है, नाग कन्या है जो नाग लोक से आई थी, उसका भी बहुत बड़ा नाटक होता है। बगडवाल है, एक एक लोकल हीरो था जिसके बारे में मैंने बताया, जहां जाता था वो बड़ा रसिक मिजाज था, बड़ा बहादुर था, जिस इलाके में गया जो खूबसूरत स्त्री देखी उससे प्यार हो जाता था। उसके बाद वो अपने उसके रूप की खोज में पहाड़ पे गया, उसने कहा वहां परियां होती हैं, और परियों के लिए उसने बांसुरी बजाई कि परियां बहुत खूबसूरत होती हैं, उनको देखना है। वो सारी आ गई, उसने उसको घेर लिया, उनका वो रूप रूप था, इट वॉज एन आर्किटाइपल इनकर्सन, जैसे बहुत थाउजेंड्स ऑफ सन्स बर्स्टिंग टुगेदर इन फ्रंट ऑफ योर आईज, वो कैरेक्टर, वो बिल्कुल घबरा गया उनको देख के, उनके रूप को देख करके उनके सामने। उन्होंने कहा तुम बहुत अच्छी बांसुरी बजाते हो, भाई साहब हमारे साथ चलो। उसने कहा मुझे छोड़ दो। मुझे छोड़ दो, मेरे आषाढ़ के महीने मेरे खेतों में रोपाई होनी है, मुझे अपनी बहन को बुला के लाना है, उस दिन तक मुझे छोड़ दो, उस दिन आना। उनका ठीक है बच्चे, उस दिन आएंगे, ठीक है। उसकी जो प्रेमिका, उसकी जो साली थी, उस साली से उसको बहुत प्यार था, उसके चक्कर में गया था वहां। अब उसे मौत का आभास हो गया, उसको मरना है, मरना है। तो साली उसको कहती है कि मैं तुम्हें प्रणाम करती हूँ, तुम्हारे तुम्हारे कारण मैंने दिन का खाना छोड़ा, रात का सोना छोड़ा, रानी रानियों का साथ छोड़ा, सब कुछ छोड़ दिया। वो कहता मैंने भी तुम्हारे खातिर ये छोड़ा वो छोड़ा,
लेकिन अब वो कहता देखो दोबारा बसंत आएगा, ठीक है, और जगह जगह बुरांस और सारे कई तरह के फूल खिलेंगे, और शायद तुम्हारा और मेरा मिलन अब होगा या नहीं होगा। इस भाषा ऐसी बोलता है डॉक्टर संजय पांडे, बहुत बढ़िया गीत है वो। मैंने इस पे इसी पे मैंने एक पूरा एक मेरा आर्टिकल छपा था, और मैंने नाटक भी लिखा और आर्टिकल भी लिखा है। द रिचुअल दैट रिक्रिएट्स सॉरो, द रिचुअल दैट रिक्रिएट्स सॉरो, एक ऐसा रिचुअल है जिसके आखिर में सब लोग रोते हैं, पता नहीं क्यों रोते हैं, वो ढोल वाले के गले लगते हैं, अब हमें बहुत याद आ रहे हैं, हमें बहुत नॉस्टैल्जिया हो रहा है। यहाँ पे तीन गुरुद्वारे हैं, बहुत प्रसिद्ध गुरुद्वारे हैं हिमालय में, लेकिन उनका यहाँ के फोक लिटरेचर पर ज्यादा असर नहीं दिखता है। और एक कलियर पीरान में एक मजार भी है, वो उसका अपना अस्तित्व है। यहाँ पे एक विश्वकर्मा का भी नाटक होता है, पूरा का पूरा अनुष्ठानिक नाटक होता है विश्वकर्मा का। विश्वकर्मा कहते हैं विश्वकर्मा और भगवान ने एक साथ इस सृष्टि का निर्माण किया था, और जब निर्माण हो गया तो विश्वकर्मा को गाय पे लालच आ गया कि इसका मांस खाया जाए, तो भगवान को उसको ने प्रेशराइज, मैं मिथक की बात कर रहा हूँ, इसका अनुष्ठान भी होता है, और पिछले ही दिनों अनुष्ठान हुआ कुछ 2 महीने पहले उसमें जोशीमठ के पास। उसने कहा मुझे गाय खानी, भगवान ने कहा नहीं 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 गाय नहीं खानी भाई, ये तो हमने किसी दूसरे पर्पज से बनाई। तो कहते हैं उसने जबरदस्ती खा ली और फिर मांस भगवान को भी परोसा, दोनों मामा भांजे थे वहां की कथा के अनुसार। तो फिर जब खाने के बाद बाहर निकले, उसने कहा नहीं नहीं तू अब अपवित्र हो गया, तुम हाथ मुझे पहले पानी मुझे पहले पीने दो। तो उसने कहा तुमने भी तो खाया, उसने कहा नहीं नहीं मैंने खाया नहीं, मैंने तो बाहों के अंदर छुपा दिया, ये मिथक की बात कह रहा हूँ। और उसके बाद जो है वो बहुत रोता है। उस अनुष्ठान में होता क्या है कि खाना पूरा का पूरा अनुष्ठान इसको स्पॉन्सर करते हैं सवर्ण लोग, और वो पूरा 15 दिन तक सृष्टि के निर्माण के चित्र बनते हैं, मछली मेंढक, उसके बाद जो जो निर्माण सृष्टि का हुआ, और आखिरी दिन खाना परोसा जाता है, सारे सवर्ण थाली लेके वहां पे बैठते हैं, और अचानक विश्वकर्मा अवतरित होता है, और अवतरित होके कहता है हे मामा तुमने मुझे धोखा दिया, हे मामा तुमने मुझे धोखा दिया, और उसके बाद सवर्ण उठ जाते हैं, और उसके बाद जो वो जो अपने दलित लोग हैं वो शेड्यूल कास्ट के लोग वहां पे बैठ के भोजन करते हैं। लेकिन वो जो प्रसाद है, जो विश्वकर्मा है, आशीर्वाद आखिर में चाहे सवर्ण हो दलित हो, वही विश्वकर्मा ही देता है, सबको टीका लगा के आशीर्वाद देता है। ये कहानी विश्वकर्मा की भी, ये भी नाटक है, बहुत बड़ा नाटक होता है 15 दिन का। उसके बाद जो है बहुत सारे क्रिएशन मिथ के रिचुअल्स है। अब हमारे यहाँ कल्चरल कंटेक्स्ट क्या है, जहां से हमारे थिएटर ने अपने थीम्स अपने मोटिव्स, जगराह पाठ्यम ऋग्वेदात आचार्य जी, वो है इंडियन नैरेटिव्स। इंडियन नैरेटिव्स क्या है, महाभारत और रामायण तो है ही, इसके अलावा कहते हमारे कई देवता दिल्ली से आए कई देवता दिल्ली से यहाँ ट्रेवल करते हुए आए,
कहते हैं जो घड़ियाल देता है वो वहां पे कैद था दिल्ली के लाल किले में, और वहां से छूट करके यहाँ आया वो, उसको यहाँ पे घटोत्कच का रूप देकर उसकी पूजा होती है और उसके पांच पांच समय के उसके अनुष्ठान होते हैं, उनको पहर कहते हैं, पांच पहर होते हैं। कुछ देवता हमारे हिमाचल से आए हैं, हमारा रुद्रेश्वर देवता हिमाचल से आया, हमारा एक देवता तिब्बत से आया, इन सब के अनुष्ठान है और इनके ऐसे अनुष्ठान है जिसमें ड्रामा है। तो हमारे जो ज्यादातर देवता भैरव तिब्बत से आए हैं, नरसिंह तिब्बत से आए हैं, अनि नरसिंह तो जालंधर से आते हैं, वो तो नाथ संप्रदाय के बाबा हैं। इसके अलावा हर महीने के कुछ न कुछ वो अनुष्ठान होते हैं और उनके रिचुअल्स होते हैं, उनके भी नाटक होते हैं। अब हमारे यहाँ चैत के महीने में भी नाटक होते हैं, और नाटक होता है किसका, फूलदेई का। फूलदेई का, फूलों का, पूरे विश्व में अकेले सेंट्रल हिमालयन एक रीजन है जहाँ बच्चे फूलों का उत्सव करते हैं। वो सुबह सुबह जाके फूल कलेक्ट करते हैं चैत्र के महीने में, और 5 बजे जाके हर डेयरी में जाके फूल डालते हैं, गीत गाते हुए, घोगा माता फूल या फूल दे दे माई दावचो। वो कहते हैं वो जो घोगा माता है सृष्टि की विधाता है, जो बच्चों को इस दुनिया में भेजती है, जो छोटे बच्चों को हंसाती है, बिना बात के हंसाती है, वो घोगा माता है, उसके गीत गाते हैं। और वो उसी महीने इसके देखे कॉरेस्पॉन्डिंग उसी महीने जो है फूलों के और पक्षियों के गीत, कैसे किस पक्षी का किससे निर्माण हुआ, जो दो पक्षी आते हैं, विशेष पक्षी आते हैं चैत्र के महीने में, एक है हिमालयन बारबेट जिसे कहते हैं, या इसे जिसे कहते हैं म्योली, पहाड़ की म्योली, पहाड़ की कोयल, उसका जन्म कैसे हुआ, और पहाड़ का एक कप्फू होता है, दूसरा दूसरा पक्षी कप्फू होता है जो सिर्फ बसंत ऋतु में आके अपना गाना गाते हैं, उनका जन्म कैसे हुआ उसकी एक कहानी गाते हैं। वो बहुत जरूरी है क्योंकि इसी महीने भाई बहन का मिलन का भी एक महीना है, क्योंकि भाई ने दो छोटे अनाथ भाई बहन की कथा है, उन इस कथा में दोनों अनाथ हो गए थे, बहन की शादी दूर कर दी गई थी, छोटा भाई घर में रह गया था, जब वो बड़ा हुआ तो बहन को मिलने गया तो उसको उसकी दीदी की देवरानी जेठानों ने ईर्ष्या से जहर दे के मार दिया, फिर उसने बहन ने भी आत्महत्या कर दी, और एक कोयल बना और एक कप्फू बना। उसका एक बहुत ही मार्मिक गीत है, डॉक्टर संजय पांडे एक लाइन गा लीजिए उसकी। इस पे मैंने एक नाटक लिखा था और उस नाटक का मंचन नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा दिल्ली के डायरेक्टर ने किया। अब ये जो फोक थिएटर की जो ग्रामर और वोकैबुलरी है ये कहां से आती है, यहाँ का जो लोकल म्यूजिक है, चाहे इंस्ट्रूमेंटल है चाहे वोकल है, इसकी वोकैबुलरी और ग्रामर आती है यहाँ के डांस से, जो सर्कुलर डांसेस हैं, लाइनियर डांसेस हैं और अरीना सेंटर डांसेस हैं, वहां से इसकी ग्रामर और वोकैबुलरी आती है। और यहाँ का जो थिएटर है जो अरीना में है और जो प्रोसीनियम का थिएटर है, दोनों की वोकैबुलरी वहां से भी लोगों ने वोकैबुलरी ली है। और नैरेटिव्स जो यहाँ के बहुत हजारों कथाओं की कथाएं हैं जिनसे लोगों ने जिनके आधार पर नाटक बने हुए हैं, वो भी इसका आधार है।
और स्पोर्ट्स एंड मैजिक, कई कई अनुष्ठानिक मंचनों में स्पोर्ट्स का भी प्रयोग होता है। नंदा देवी राजजात में एक जगह पे नंदा देवी जब ससुराल जा रही है उसको मिलने के लिए दो भक्तों में प्रतिस्पर्धा हो जाती है, वो एक दूसरे से लड़ते हैं और उनका लड़ने का जो तरीका है वो पहाड़ का मार्शल आर्ट का है। और 20वीं सदी में 2000 सन 2000 और 2014 में उसने उसको बदल के लोगों ने जूडो और कराटे की ड्रेस पहना दी उसने बदल दिया। यस यस, ये स्पिरिचुअल कल्चर इसमें चल रहा है। यहाँ पे फेस्टिवल्स है, कम से कम 1000 फेस्टिवल गढ़वाल में है और 900 फेस्टिवल कुमाऊं में है। वो फेस्टिवल के अवसर पे भी नाटकों का मंचन होता है, किसी खास इवेंट का अनुष्ठानिक मंचन होता है। और उनके भेड़ों के फेस्टिवल हैं, भैंसों के फेस्टिवल हैं, खेत के फेस्टिवल है, सीजनल फेस्टिवल्स हैं, बैसाखी का फेस्टिवल है, बसंत पंचमी का फेस्टिवल है, सारा चलता रहता है। स्टेट स्पॉन्सर्ड फेस्टिवल चल रहे हैं आजकल, सरकारी उत्सव चल रहे हैं, और पॉलिटिकल जब कोई जीत के आता तब भी फेस्टिवल चलता है। अब ये नंदा देवी का एक चित्र खाली मैं आपको दिखा रहा हूँ, किस तरह से लोग छाते लेके हिमालय में बहुत सारे लोग चलते हैं। सन 2014 में 35 लाख लोगों ने इस यात्रा में भाग लिया और 16,500 फीट की ऊंचाई तक वो लोग पहुंचे। कितने? 25,000 लोग पहुंचे। नंदा देवी का बहुत बड़ा उत्सव होता है, इसका एक प्रोसेशनल थिएटर मैंने इसको कहा है, क्योंकि इसमें पूरी नंदा देवी की जीवन की गाथा का मंचन है। और इसकी शुरुआत होती है कि नंदा देवी कैलाश में बहुत दुखी है, 12 साल से किसी ने उसको बुलाया नहीं है, दुखी है, उदास है। वो कहती है कि मेरे पिताजी ने किसी को तो बहुत खूबसूरत सोमेश्वर में शादी कराई, किसी की बागेश्वर में कराई, किसी की कहीं कराई, और मुझे अभागी की शादी हिमालय में इस भांग फूकने वाले जोगी के साथ, मेरे हाथ भांग घोट घोट करके मेरे हाथों में छाले पड़ गए। ठीक है, ये स्त्रियों के गीत हैं, इन्होंने अपनी पीड़ा की अभिव्यक्ति की है जागरण में, उनके बनाए हुए गीत हैं। तो डॉक्टर साहब, एक एक लाइन किस तरह से वो उदास होती है उसको आप थोड़ा सा सुनाइए। नंदा देवी कैलाश में कैसे उदास होती है, और इसीलिए क्योंकि उदास होती है अपने मायके में अभिशाप पैदा करती है, उस अभिशाप को मिटाने के लिए हर 12 साल में उसकी यात्रा का आयोजन किया जाता है, बुलाया जाना होता है। इसके वो दुख हैं, इस पे प्रोफेसर विलियम एस सेक्स ने पूरी किताब लिखी है, वो नंदा द माउंटेन गॉडेस करके पूरा कहा कि स्त्रियों का किस तरह से विमर्श है, पूरा का पूरा विमर्श है उसमें पहाड़ की स्त्रियों का। तो ये जो ये यात्रा जो होमकुंड से ऊपर नीचे गांव से ऊपर ऊपर जाती है, इसका एक सेरेमोनियल सिग्निफिकेंस है। और सेरेमोनियल सिग्निफिकेंस दिस इज अ फेयरवेल टू अ सिस्टर, दिस इज अ फेयरवेल टू अ सिस्टर, एंड अ सिस्टर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी सिग्निफिकेंट फॉर द कम्युनिटीज ऑफ द सेंट्रल हिमालय। इट इज सेड नो रिचुअल कैन बी कंसिडर्ड कंप्लीट विदाउट द प्रेजेंस ऑफ एन आउटमैरिड डॉटर, and it is said that at the anger of an outmarried daughter is as dangerous as her extra happiness, overwhelming happiness. She has to be there in every performance, ritual performance. This is the symbolic significance, therefore all of us go there and all of us are one.
right from the last end of Kumaon to the this end of Garhwal, we are one ceremonial significance. We are the Maike Walas of Nanda Devi. ये बहुत बहुत बड़ी उसकी सिग्निफिकेंस. और पूरा का पूरा जो ये यात्रा है ये मंचन है. नंदा देवी जब ससुराल जा रही थी तो एक गांव में रुकती है. वो गांव थोड़ा ऑफ रूट है. क्यों जाती है? क्योंकि शिव के साथ ससुराल जाते उस गांव के सयाने ने उसका बहुत आदर किया था, जमन सिंह जदोड़ा ने. इसलिए जमन सिंह जदोड़ा के गांव जाती. ठीक है, फिर दूसरी जगह से विदा होती है. उस गांव में फिर एक एक पूरा रिज आता है जहां से फिर उसका मायका दिखना बंद हो जाता है. वहां पे बहुत उदास होती है. वहां पे एक और मंचन है. वहां से और आगे जाती है एक जगह पे, उसको मिलने लोगों में लड़ाई हुई थी जिसकी मैंने बात की. वहां पे एक और मंचन है. फिर एक और जगह एक नाले में जाती है जहां से उसका ससुराल का क्षेत्र प्रारंभ होता है. तो बार बार उसकी डोली उसका जो छत्र आगे जाता है बार बार पीछे आता है, बार बार आगे जाता है बार बार पीछे जाता है. वो भी एक मंचन है. वो आगे जाके फिर जहां जहां उसने राक्षसों को मारा था उस जगह एक राक्षस एक झाड़ी के नीचे छुप गया था. झाड़ी वो छुप गई थी. राक्षस ने उसको उस झाड़ी ने उसको दिखा दिया. उससे उसने श्राप दे दिया उस झाड़ी को कि यहाँ पे कभी भी कुछ नहीं उगेगा. आज भी उस झाड़ी के पास जितने खेत है उसमें कुछ भी नहीं उगता है. इसका भी बाकायदा मंचन होता है. वहां जाना, वहां से ऊपर आना, उसका मंचन होता है. तो जहां जहां देवी ने जो कुछ किया उसका मंचन होता है. एक रूप कुंड है जिसके बारे में नेचर के आर्टिकल नंबर 10, ठीक है, कम्युनिकेशन नंबर 10 अभी अभी छपा है. नेचर में एक पेपर छपा है जहां पे बहुत सारे सैकड़ों वो मिले हैं, स्केलेटन्स मिले हैं, ह्यूमन ममीज मिली है, डेड बॉडीज ममीज मिली है. तो उन ममीज के बारे में अलग अलग बार कई सारा लिटरेचर पब्लिश होता रहता है. एक डॉक्यूमेंट्री भी बनी थी. वहां पे जाके नंदा देवी ने उस कुंड में पानी पिया था. शिव ने वो कुंड बनाया था, वहां पे पानी पिया था, अपना रूप देखा था, तो वो रूप कुंड हो गया. वहां पे एक अलग नाटक होता है. तो ये पूरा का पूरा एक मंचन है देवी को मायके बुलाने और ससुराल जाने की यात्रा का. एक पूरा का पूरा प्रोसेशनल थिएटर है जिसको द ड्रामा रिव्यू के 1985 के इश्यू नंबर 107 में रिचर्ड सेकनर ने इसको उसने एडिट किया है. पूरा का पूरा उसने ऐसी ऐसे ऐसे अनुष्ठानों को प्रोसेशनल थिएटर का है. दिस इज आल्सो अ प्रोसेशनल थिएटर. अब प्रोसेशनल थिएटर के बीच में क्या क्या होता है, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. जरा आप इसका खोल सकते हैं इसको इसी में. ओहो, तेरी ऊपर वाला इसको खोलिए तो इसको और ऊपर. मैंने इसको पिछली बार भी दिखाया था इसलिए इसको मैं महत्वपूर्ण समझता हूँ कि ये यात्रा ये नहीं उससे ऊपर वाला ये वाला. इसमें किस तरह के रास्ते में उत्सव होते हैं, जो नाटक होते हैं, जो नृत्य होते हैं, वो इसको थिएटर बनाते हैं. इसी ज्यादा इसमें बहुत वीडियोस में बहुत नहीं दिखाऊंगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है इसलिए दिखा रहा हूँ. उसमें क्यों ये तो उसमें ही नहीं है. इसका मतलब मेरे टेक्स्ट भी नहीं आ रहा था इसमें. शेयर हो रहा है. अच्छा, वहां भी दिखाई नहीं है वालों का. नहीं कर रहा ना, कोई बात नहीं, छोड़िए. ऐसा मैं वीडियो नहीं दिखाऊंगा, जरा उसका टेक्स्ट दिखना चाहिए. छोड़िए, छोड़िए.
कोई बात नहीं, रहने दीजिए। ये इस तरह के बड़े बड़े डांसर्स यहाँ पे होते हैं जिसमें हजारों लोग, सैकड़ों लोग डांस करते हैं, और इसकी पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस भी है कि ईयर 2000 में गवर्नमेंट ने 103 करोड़ रुपए इस पे खर्च किए और इस तरह के अरीना का निर्माण किया जो बहुत पिछड़े गांव थे, सड़कें बना दी, सब कुछ कर दिया, हेलीकॉप्टर उड़ाए, सैकड़ों टेंट लगाए, और लगभग उत्तराखंड का हर पॉलिटिकल लीडर उस यात्रा में शामिल होने गया ताकि उसको लोग पहचाने, सो दैट पीपल सी कुड सी हिज और हर फेस देयर, नहीं तो वो छूट जाएंगे, हु इज हु में लोगों ने अपने को दिखाने की कोशिश। ये वहाँ पे 14,000 फीट के ऊपर एक बेदनी कुंड है, यहाँ पे यात्रा का एक अलग अनुष्ठान होता है, उसको भी बहुत ज़्यादा समय नहीं, लेकिन मैं उसको अपने रिपोर्ट में उसको दर्ज कर रहा हूँ सब अनुष्ठानों को। अब हम एक दूसरी तरफ जाते हैं, ये मछली मारने के उत्सव के अनुष्ठान है, इसके अलग नाटक है, पूरे के पूरे लोग साल में एक बार मछली मारी जाती है और हजारों लोग उसमें नदी में घुस जाते हैं, टिमरू जेंथो जाइलम का पाउडर बना के नदी में डालते हैं, हजारों लोग घुसते हैं, एक जमाने में 30,000 लोग पुरोला एक जगह यमुना घाटी में उसमें शामिल होते थे, और उस गेम के इतने खतरनाक नियम थे कि अगर किसी ने थोड़ा ऊपर से नीचे कर दिया तो युद्ध हो गया, और उसका इतिहास है कितने उन लोगों के सर काटे गए थे उसमें, और कई लोग जो दो पक्ष के लोग सर पे कफन बांध के आते थे उसमें, और उसका एक बहुत बड़ा ड्रामा मंचित होता था सामने, कौन क्या बोलेगा कैसा करेगा, इसका मैं आगे कहूंगा बताऊंगा कि उसने, विक्टर टर्नर ने इस पे अलग से थीसिस लिखी है, किस तरह से ऐसे कंफ्लिक्टिंग, ऐसे जो आपसी क्लैशेस होते थे कम्युनिटी क्लैशेस के, किस तरह से उनको रिचुअलाइज और ड्रामेटाइज किया जाता था ताकि उसका रिड्रेसल हो सके, वो थीसिस में बाद में बताऊंगा। ये इस तरह के जैसे रुपाई में भी हुड़किया बोल गीत चल रहे हैं, रुपाई चल रही है, यहाँ पे बैठे हुए हमारे उसी एरिया के, उन्होंने शायद कभी हुड़किया बोल देखा है, चलाएगा, अभी होता है बागेश्वर में होता है, अभी भी है बागेश्वर। अब ये यज्ञ पुरुष का मैं आपको बता रहा था कि यज्ञ पुरुष का भी ड्रामा होता है, गया एक जमाने में नरमेद, कौन सा यज्ञ होता था, नरमेद यज्ञ होता था, उसके अब इस देश में कई ट्रेसेस नहीं है, विद्वानों में मतभेद है कि नरमेद यज्ञ होता था या नहीं होता था, कुछ लोग कहते हैं यज्ञ पुरुष यज्ञ पुरुष, लेकिन हमारे यहाँ जब जब देवी के बड़ी बड़ी यात्राओं के बाद यज्ञ होते हैं 9-7 दिन का, 9 दिन का एक यज्ञ पुरुष मिट्टी का बनाया जाता है और उसकी नाल से घी का प्रवाह यज्ञ कुंड तक दिया जाता है, और उसकी 360 शादियां बाकायदा ढोल दमाओं के साथ घोड़े में बिठा करके दुल्हन लाई जाती है, सिम्बॉलिक दिन में उनको बीच बीच में लोग पुजारी लोग पंडित लोग कहते हैं लड़कों को, अरे जाओ भाई एक बारात और लेके आओ, थोड़े दिन में एक बारात और लेके आओ, एक बारात और लेके आओ, तो इस तरह से बरातें चलती रहती हैं उसमें, 360 शादियां होनी है उसकी यज्ञ पुरुष की, और 9वें दिन उसको धक्का दे के यज्ञ कुंड में डाल दिया जाता है, दफना दिया, मार दिया जाता है, वो उसका एक रिचुअल ट्रेडिशन चल रहा है, तो जो आदमी उस पर पहला धक्का देगा वो माना जाता है 1 साल बाद मर जाएगा, इसलिए इसलिए कहा जाता है भाई कोई बूढ़ा आदमी उस पे धक्का देगा, और दो गांव को जिनको मैं जानता हूं वहां पे धक्का देने की जिम्मेदारी उनके ब्राह्मणों की है, ब्राह्मण की सैक्रिफाइस बता रहा हूं आपको, बहुत बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, ब्राह्मणों की सैक्रिफाइस, और उसमें कोई बूढ़ा ब्राह्मण तैयार होगा भाई तो मैं दूंगा इस धक्का मैं दूंगा। एक जहां एक गांव में मैं गया था, एक बड़े पंडित विद्वान ज्योतिष और कर्मकांड के बड़े विद्वान पंडित थे, 75 साल के थे, रविदत्त जी, उन्होंने कहा मैं इस साल में धक्का दूं, तो उन्होंने मुझे कहा पुरोहित जी, मैंने कहा मैं धक्का मैं दूंगा लेकिन उनके जो जजमान लोग थे, जजमान लोगों ने कहा ऐसा ब्राह्मण अगर हमारा चला गया तो हमारा क्या होगा तो उन्होंने क्या किया, एक कोई टेंट्रम किया कि देवी ने ही वो जो है उस पर धक्का दे दिया, लेकिन हुआ क्या, वो सचमुच 1 साल बाद रविदत्त जी चले गए संकल्प मात्र से चले गए। तो ये परंपरा सेक्रीफाइस की परंपरा है, ये हिल यात्रा आप क्योंकि वीडियो दिख नहीं रहा इसका मोह हम छोड़ ही देते हैं, कोई बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है ये, आप देख ली, देख ली, वही करना।
अलग नहीं है इसके अलग से फाइल नहीं जो रहने की कोई बात नहीं ऑनलाइन प्ले हो रहा कोई रेंज दीजिए कोई नहीं इसमें लेकिन बंद कर दिया उसको बंद कर दिया इसको खोल दिया ये पिथौरागढ़ के 12 गांव में हिल यात्रा के नाटक होते हैं मुखौटे के कहते हैं कि इसका जो मुख्य मुखौटा है जिसे लखिया भूत कहते हैं वो नेपाल के दसाई फेस्टिवल से लाया गया था और चार मेहर भाई जो वीर पुरुष थे मेहर थे कुमाऊं का इतिहास मेहर और फरतियालों की लड़ाई में मेहर और फरतियालों की लड़ाई में बटा हुआ है और जो अशोक चल ने भी आक्रमण किया था उसने इसका यूज किया था मेहर और फरतियाल तो जो बहादुर कौमें थे वो आपस में लड़ती रहती थी उनका उपयोग करते हुए अशोक चल ने 1100 कई स्लोगन है कि फरतियालों में बहादुर पैदा ना हो कोई ठीक है और फला फला गांव में कोई क्या खेती कुछ ऐसा उसका मुहावरा है तो ये बहुत बड़ा मुखौटा नाटक होता है नृत्य 12 गांव में होता है हर साल होता है वो नंदा के अवसर पे होता है। अब मैं आपको वहां पे जो देवी धुरा का एक उत्सव होता है इसमें आएगा ये लोग देख सकते हैं बाहर फिर इसको खोल दिए बाहर देख सके तो वही देख ले। अभी ड्रामेटाइजिंग ये एक एक पूरे विश्व में है जब दो वर्गों में कोई संघर्ष होता है उस संघर्ष को लोगों ने ड्रामेटाइज कर दिया उसको रिचुअलाइज कर दिया। उसने विक्टर टर्नर ने कहा है कि समाज का जो ये सोशल ड्रामा है इसकी चार अवस्थाएं हैं। उसने कहा कि दो वर्गों में लड़ाई की स्थिति हमेशा टेंशन है तो उस टेंशन वो कहता है समाज में क्या है वो उसकी चार स्टेजेस बताता है ठीक है। एक तो वो कहता है ब्रीच हो गया दो इस समाज के दो वर्गों में ब्रीच हो गया झगड़ा हो गया कोई बात हो गई उसके ब्रीच के बाद वो कहता है क्राइसिस आ गया लड़ाई का क्राइसिस वो चलता रहता है कई सालों तक चलता रहता है क्राइसिस के बाद वो कहता है रिड्रेसिव एक्शन होता है वो उसको सुधारने का क्या तरीका हो ठीक है और वो सुधारने का जो एक्शन है वो जो है ये रिचुअलाइज ड्रामा है या ड्रामेटाइज रिचुअल है उसको ड्रामेटाइज कर देते हैं उस इवेंट को। तो हमारे यहाँ ऐसी कई घटनाएं हैं एक तो ये है जो देवी धुरा में मेहर और फरतियालों के बीच पत्थर का युद्ध होता है बाकायदा रक्षाबंधन के दिन बाकायदा युद्ध होता है उसमें एक और गांव में भी ये पत्थरों का युद्ध होता है और एक जगह पर पौड़ी जिले में दो इलाकों के बीच बॉल गेम होता है फुटबॉल का एक गेम होता है जिसपे दोनों का युद्ध होता है और युद्ध क्या है गेंदी का मेला नेगी जी 5000 लोग एक तरफ के हैं और 5000 लोग एक तरफ के हैं और एक गेंद बना के लाई जाती है चमड़े की और चोरी करके चुपके किसी को पता नहीं चलता किसके पास है। अब गेंद का नियम क्या है उस गेंद को अपने इलाके में ले जाना है इलाका कैसा है इधर तो थोड़ा सा फ्लैट लैंड है लेकिन उस तरफ पहाड़ है बीच में झाड़ियां हैं बीच में नाला है तो दोनों के बीच जैसे बॉल उछाला जाता है दोनों के बीच युद्ध शुरू हो जाता है युद्ध उस बॉल को पकड़ने के लिए कई लोग घायल हो जाते हैं और आखिर में जो आदमी उस गेम उस बॉल को खींचकर अपने इलाके में ले जाएगा वो विजेता हो गया और उसको एक बकरा दिया जाएगा। बकरा हमारे यहाँ का बहुत प्रिय भोजन हुआ करता था वो भी अब लोग वेजिटेरियन हो रहे हैं धीरे धीरे। तो ये युद्ध एक तरीका जो रम्माण जो वर्ल्ड हेरिटेज घोषित यूनेस्को ने घोषित की है उसमें मल्लों का युद्ध होता है। अब मल्लों का युद्ध क्या है उसकी दो प्रकार की कम्युनिटीज 10 गांवों का वो एक इलाका है जो उनमें आपस में लड़ाई थी तो उस लड़ाई को हटाने के लिए उन्होंने रिड्रेसिव एक्शन क्या किया
कि मल्ल मल्लों का युद्ध होगा, दो मल्ल तुम्हारी तरफ से होंगे, मल्ल योद्धा होते ना रेसलर्स कुश्ती का, तो दो हमारी तरफ से, दो सफेद वाले होते हैं, दो लाल वाले होते हैं। अब वो युद्ध का माइम करते, युद्ध नहीं करते हैं, युद्ध का माइम करते हैं, और उनके पीछे उनके इलाके के लोग खड़े रहते हैं कि हमारा मल्ल थके नहीं, उसको उसको बैकअप करते रहते हैं, युद्ध चलता रहता है ढोल दमाओं के साथ। और उसके बाद जो है आखिर कभी तलवार के साथ युद्ध होता है, कभी हाथों का होता है, कभी तलवार का होता है, और बीच बीच में बंदूकें भी आती हैं, और बंदूकों में डमी फायर भी होता है। और उसमें एक तरीका है जिसकी तरफ के मल्ल हारने लग जाए, थकने लग जाए, तो वो उस तरफ वाला सीटी बजाता है, और जो सीटी बजाएगा तो फिर उससे लोगों को बहुत गुस्सा होता है, तुम्हारी वजह से हमारे मल्ल जो जीत रहे थे उनका कोई फैसला नहीं हुआ। तो ये मल्ल युद्ध पूरे 2 घंटे का एक प्रदर्शन होता है रम्मान महोत्सव। ये भी ये मैं कहा ड्रामेटाइजिंग द रिचुअल, वो भी एक नाटक है। पांडव डांस IGNCA ने जो डॉक्यूमेंट किया था उसकी कुछ क्लिप्स मैंने ली थी, लेकिन अब वो दिखा नहीं पा रहा हूँ। इसका जो मुख्य वाद्य यंत्र है इस ड्रामा का, पूरे उत्तराखंड के ड्रामा का, वो है ढोल। ठीक है, ढोल में जो है हर चीज में ढोल बजता है, बच्चा पैदा होने पर ढोल, उसके संस्कारों में ढोल, मृत्यु में ढोल, हर जगह ढोल बजता है। और ढोल के मैंने कुछ वीडियोज रखे थे जो मृत्यु के समय बजाया जाता है, ढोल का जो ऑर्केस्ट्रा होता है उसके भी वीडियो इसमें रखे थे, लेकिन हम दिखा नहीं पा रहे हैं। और ढोल के बारे में बहुत सारी किताबें भी छपी है, 1926 का एक टेक्स्ट मिलता है भवानी दत्त थपलियाल का, 32 का ब्रह्मानंद थपलियाल का, 56 का मोहनलाल बाबुलकर का, 74 से 76 के बीच में केशव अनुरागी की मैन्युस्क्रिप्ट है, विजय कृष्ण जी की PhD है, शिव प्रसाद डबराल ने किताब लिखी है, DR पुरोहित ने भी एक किताब लिखी है, एंड्रू ऑल्टर जो ऑस्ट्रेलिया के कोई प्रोफेसर है उन्होंने भी 2008 में किताब लिखी है, स्टेफान फियोल जो सिनसिनेटी यूनिवर्सिटी अमेरिका का है प्रोफेसर है, उसने भी रिकास्टिंग द फोक में ढोल का जिक्र किया है। तो ढोल एक किसी भी नाटक में बिना ढोल के आप कल्पना, यहाँ तक रामलीला तो मॉडर्न थिएटर है, होली में ढोल, होली में जागरण में ढोल, हर जगह ढोल, रामलीला में जब युद्ध होता है बाकी समय तो ढोल वाले बैठे रहते हैं, लेकिन जब राम रावण युद्ध होगा या खरदूषण के साथ युद्ध होगा या मेघनाथ के साथ युद्ध होगा तो ढोल वाले अपने आप सुर हो जाते हैं। तो ये ढोल एक ऐसा, इसका जो टेक्स्ट है मैंने आपको, ये बहुत पुराना टेक्स्ट है, इसकी कॉपी मुझे देवप्रिया के संग्रहालय से मिली थी और कहीं भी इसका टेक्स्ट उपलब्ध नहीं था। तो ये ढोल का है, ढोल के बहुत सारे मैंने वीडियोज रखे थे लेकिन अब उनको, इसको देखिए, ये नगाड़ा ढोल के साथ एक छोटा सा नगाड़ा होता है, उसको लोग दबाओगे अब ये देखिए। पिछली बार कोई इंद्रदत्त नौटियाल जी, इसका वीडियो मेरे पास था, वो मर गए, नगाड़ा बड़ा होता है, नगाड़ा जो इंस्ट्रूमेंट है वो कुमाऊं में ज्यादा पॉपुलर है और कुमाऊं के बॉर्डर पे गढ़वाल में ज्यादा पॉपुलर है, लेकिन वहां भी ढोल है, ढोल के साथ नगाड़ा बजता है। इंद्रदत्त नौटियाल जी मरे, उनकी मृत्यु पे 50 जोड़े ढोल एकत्रित हुए, सेलिब्रेटिंग द डेथ, डेथ का भी एक सेलिब्रेशन है। और जब उनकी यात्रा चलती है तो बीच बीच में ढोल वाले नृत्य करते हैं, ये मृत्यु का, मृत्यु भी एक उत्सव, मृत्यु को उत्सव में बदलने की एक परंपरा है। कुछ इलाकों में 80 साल के बाद के जो लोग सुखी संपन्न लोग मरते हैं उन्हीं के लिए ढोल बजाए जाते हैं, लेकिन कुछ इलाकों में यमुना घाटी में और गंगा घाटी के ऊपरी हिस्से में छोटा मरे बड़ा मरे मृत्यु का उत्सव मनाया जाता है, इसलिए ढोल उसमें बजाया जाता है, उसको मृत्यु का पैसारा कहते हैं। छलियारे तो, छलियारों का नृत्य तो अलग है, छोलिया नृत्य, छोलिया नृत्य वो शादी में, लेकिन वो मृत्यु में नहीं बजाया जाता छोलिया नृत्य, वो उसी समय पे जब 80 साल के ऊपर का वृद्ध होगा उसकी एक डोली बनाई जाएगी, उसको पगड़ी पहनाई जाएगी, उसके हाथ में गीता रखी जाएगी, और फिर जब उसका प्रोसेशन निकलेगा उसके लिए ढोल बजेंगे। ये ढोल का मैं बता रहा था क्या है,
ये जो है परफॉर्मेटिव कंटेक्स है, कस्ट्यूम पूरी वहां इंडिजिनस कस्ट्यूम्स होती है। सिर्फ रामलीला में मथुरे श्रृंगार कार्यालय मथुरा की कस्ट्यूम मंगाई जाती है, वो पहनी जाती है और रामलीला उनमें होती है। बाकी कस्ट्यूम सर लोकल होती है पूरे सब ड्रामा में। सेट एंड प्रॉपर्टी भी लोकल होती है, फाउंड स्पेस रिचर्ड सेगनर का फाउंड स्पेस एंड क्रिएटेड स्पेस दोनों होते हैं, ज्यादातर फाउंड स्पेस होता है, क्रिएटेड कम होता है। एंड प्रॉपर्टी जो लोकल होती है, जो मिल गया उसी की प्रॉपर्टी होती है। डायलॉग्स एंड जेस्चर्स बिल्कुल लोकल होते हैं, पारसी थिएटर के नहीं होते हैं। रामलीला में जरूर पारसी थिएटर के जेस्चर्स हैं, लेकिन बाकी पारसी थिएटर का जेस्चर ये है कि ए अभिमन्यु तू अपनी माँ की गोद में चला जा, युद्ध करने क्यों आया है, ये पारसी है। ठीक है, और हमारा जो लोकल है कि हे सुन दो मेरा लाड़ा अभिमन्यु, अभिमन्यु प्रणाम कर रहा है, ऐसे नहीं गुरु जी प्रणाम नहीं, ऐसे गले मिल रहे हैं तो यूं मिल रहे हैं, ये जेस्चर अलग है। वो जेस्चर्स अलग है वहाँ के, उस पर भी काम किया है मैंने, बाकायदा चक्रव्यूह में इसको इंट्रोड्यूस कराया। कोरियोग्राफी अपनी है, बहुत किस्म के डांस हैं, 2500 किस्म के डांसेस हैं वहाँ पे अलग अलग। ये है कोरियोग्राफी है, कोरिक सॉन्ग्स हैं, परफॉर्मर्स डायरेक्टर्स स्पॉन्सर्स कौन कौन होते हैं मैंने कह दिया, जैसे विश्वकर्मा में स्पॉन्सर कौन है, रामलीला का स्पॉन्सर कौन है, महाभारत का स्पॉन्सर कौन है। ऑडियंस और परफॉर्मर में बहुत अंतर नहीं होता, कभी कभी किसी नाटक में ऑडियंस को ही उठा दिया जाता है। अभी नारद को शादी करनी है तो बीच में नेगी जी को कह देगा यार जरा एक शॉल ओढ़ लो यहाँ सर पे और नारद की पत्नी बन जाओ, ऐसे उनको इंक्लूड करते हैं। अब नेगी जी भी आके कह देंगे शुरू हो जाएगा नाटक, शुरू हो जाएगा उसमें। उसे तो शामिल कर लेते हैं नाटकों में, ऐसा नहीं कि कोई आदमी सेट है उसी के लिए, कुछ लोग खास होते हैं, बाकी लोकल पात्रों का इस्तेमाल उसमें छोटे छोटे सीन में, तो ऑडियंस का भी बहुत पार्टिसिपेशन होता है। ऑडियंस ही कभी कभी भीड़, जैसे चक्रव्यूह में भीड़ की जरूरत है तो जो ऑडियंस खड़ी है वो अपने हाथों में चावल और फूल लेके अभिमन्यु का रथ जा रहा है, उसमें फूल और चावल डाल रहे हैं, तो ऑडियंस ही ऑडियंस का पार्टिसिपेशन है बहुत ज्यादा। ये बहुत लंबी थियोरीज है ऑडियंस पार्टिसिपेशन की थिएटर में, उनको बहुत ज्यादा मैं इस अपनी रिपोर्ट में इंक्लूड नहीं करूंगा, उससे क्योंकि मैं भटक जाऊंगा। यस, उसका एस्थेटिक कंटेक्स्ट है बिटवीन पोजेशन एंड रसानुभूति, पिछली बार भी मैंने आपको बताया था, फिर इस बार मैंने और रिसर्च की उस पर। मैंने एक आदमी को पूछा भाई आप पे जो पोजेशन आता है, जो स्थान है वो जो रसानुभूति है वो वहीं पे आती है। अब मैं आपको उसको रसानुभूति थिएटर में, जो एक चक्रव्यूह नाटक होता है महाभारत में जो 1901 से शुरू हुआ, बड़ा लंबा उसका इतिहास है, और 2001 में जाके मैंने उस पर एक्सपेरिमेंट किया, मेरे साथ बहुत सारे लोग थे, उसमें स्क्रिप्ट लिखी ये सब कुछ हुआ। तो वो जो चक्रव्यूह होता है उसमें हमारे चक्रव्यूह में अक्सर लोगों पे पोजीशन आ जाता है। जब अभिमन्यु मारा जा रहा होता है, वो मर जाता मारा जा रहा होता है एक तरफ से, तो वो कहते हैं कौरव मारो मारो खून पियो, मैं तो गढ़वाली नहीं बोल रहा हूँ हिंदी बोल रहा हूँ उसकी, मारो मारो खून पियो। और अभिमन्यु रोता रहता कि हे मामा कृष्ण तेरी तेरा सुदर्शन चक्र मां, अगर थोड़ी भी शक्ति होगी तो करिए यूं बैरों को संहार, कर मारा मारा घूम पूरी कोरियोग्राफी। कई लोगों पे पोजेशन हो जाता, अब पोजेशन हो जाता तो बड़ी मुश्किल काम भी, ये ऑडियंस पे पोजेशन क्यों आ रहा है इतना पोजेशन। कई बार हमने लगभग हर जगह जहाँ पोजेशन देखा लोगों ऑडियंस में पोजेशन, लेकिन एक जगह पर मैंने पिछली बार भी आपको जिक्र किया तो मैं इसी पे काम कर रहा हूँ क्यों होता है। हम चक्रव्यूह कर रहे थे, वो अभिमन्यु मारा जा रहा था, अभिमन्यु मारा जा रहा था, तो वहां पे एक टीम थी पांडवों की ओरिजिनल टीम, जिन्होंने अपना नृत्य उस दिन दिखाना था, वो पूरे सज धज के अपने ढोल धमाके के साथ आए हुए थे, वो बैठे हुए थे नीचे।
एक में पोजीशन आ गया, दो में पोजीशन आ गया, वो ढोल वाले भी खड़े हो गए, उनको ये ड्यूटी थी, जब पोजीशन आ गया तो उनको ढोल बजाना है, और वो बजाया तो सारे भागे अभिमन्यु की तरफ, जो कौरव खड़े थे हमारे, जो पात्र थे उनकी तरफ भागे, वो भाग गए, हमारे पात्र डर के मारे दूर भाग गए ये हमें हमारे उनके हाथ में हथियार भी थे, और वो भाग गए दूर, तो हम क्या करें। वो 15 मिनट तक हमारे बूढ़े गुरुजी, हमारे जो प्रोडक्शन कंट्रोलर, धूप और चावल लेके कह रहे, महाराज चुप हो जाओ, महाराज चुप बैठ जाओ, रुक जाओ महाराज, क्या मजा वो जो चुप हो। उसके बाद वो अपने आप वापस आए। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सीन था, वो सीन था कौरव पांडवों का क्रोध, उसकी हमने एक खास छोटी मोटी अपनी अकल के हिसाब से कोरियोग्राफी की हुई। मेरे लड़के आए, सर अब क्या करें, ये तो सब गड़बड़ हो गया, कि वो पांडवों वाला क्रोध दिखाना। मैंने कहा यार इससे ज्यादा क्रोध तुम नहीं दिखा सकते जो इन्होंने दिखा दिया वो तुम नहीं दिखा। वो देखिए इसलिए जो मैं रिचर्ड, उस कभी कभी जाना पड़ता ना अंग्रेजों के पास, जो विक्टर टर्नर ने कहा है कि रिचुअल की जो एफिकेसी है जो थिएटर में, वो थिएटर को बहुत ताकत देती है रिचुअल। बीच बीच में थिएटर में भरत मुनि ने बहुत सारे अनुष्ठानों का निर्माण किया, तो उसकी जो एफिकेसी है वो बहुत ज्यादा होती है। वैसे यहाँ पे गीत संजय पांडे जी गाना था, लेकिन टाइम कम है तो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर मैंने इस बार कई लोगों को पूछा कि आप ये आता कैसे, किसी को पूछा, कहता कोई कहता म्यूजिक की वजह से आता है, कोई कहता स्थान की वजह से आता है, कोई कहता कहानी सुनने की वजह से आता है, कोई कहता है धूप दीप जो चारों तरफ होता है उसकी वजह से आता है, लेकिन आता है एक खास मौके। खास मौका क्या है, जो नैरेटिव का एक खास मौका है कि नृसिंह देवता तुम्हारी उत्पत्ति कहां से हुई थी, ठीक है, वहां पे जहां पे कहता है कलवर के रवे दुपद है गए एक उनका एक पॉइंट है, उनके उनका एक एसोसिएशन है किसके साथ, नैरेटिव के साथ उनका एसोसिएशन है। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये उसका म्यूजिक है, अभिनय है, कस्ट्यूम है, जो टेक्निक वो थिएटर की वही है और रिचुअल की भी वही टेक्निक्स हैं। हम एक नंदा देवी का नाटक किया बहुत सालों तक, उसमें होता ये था गुरुदेव, एक लड़की जो नंदा देवी का अभिनय करती थी, जब नंदा देवी ससुराल जाती है, उस इसका बहुत बढ़िया मार्मिक सा गाना, एक लाइन सुनाओ संजय धनमन रूम में, तो मैं बता रहा हूँ पोजेशन की बात कर रहा हूँ, एक गाने के साथ वो विदा हो रही है पूरी, वो नंदा शिव के साथ विदा हो रही है, और पीछे उसके मायके वाले दिखाते हैं, एक पानी के स्रोत तक मायके वाले विदा करने जाते थे, कालिदास का शाकुंतला, हाँ तो वहां वो परंपरा भी थी पानी के स्रोत, तो वो उसको विदा हो गए, फिर मायके वाले यूं पीछे मुड़ रहे हैं, वो आगे जा रहे, ये गाना चल रहा है। होता क्या था, जब जब वो लड़की जाके वो पजेस हो जाए पीछे जाके, मैंने कहा ये क्या ड्रामा है, हर समय जब जब हमें करते हैं वो हमें बुलाए, क्या करें उसको धूप अगरबत्ती सब पानी डाल दे कि भगवती, क्योंकि वो डायरेक्टर को बुला रही है मैं हाथ जोड़ा तब जाके वो लड़की शांत होती। ये पजेशन हमारे नाटकों में जब फोक के रिचुअल्स के संबंध में नाटक बहुत ज्यादा पजेशन होता है, इसीलिए मेरा इंटरेस्ट इसमें जागा। मैं काम कर रहा हूँ अभी, बहुत ज्यादा गुरुदेव काम नहीं हो पाया, लेकिन कर रहा हूँ, लगा हूँ इसके ढूंढने पे, इसको आगे बढ़ाए तो प्रभु।
मैं इसको जल्दी अब वाइंड अप करता हूँ, टाइम हो गया है। ये पजेशन और रसानुभूति का क्या संबंध है, मेरी कल बहुत चर्चा हुई आचार्य शुक्ला शुक्ल से, उन्होंने बताया कि कहाँ कहाँ पे, और प्रोफेसर अलका जी ने मुझे दो किताबें दी, तृतीय आयनिक और नवायनिक लिख, लेकिन मैं बहुत उसको समझ नहीं पाया। मैंने कोशिश की कि वहाँ पे आवेश पे, क्या आवेश बताया था, भोग आवेश की कहाँ पे थ्योरी है, मैं बहुत समझ नहीं पाया उसको, अभी पढ़ रहा हूँ। यस, तो कभी देखिए परफॉर्मर भी पजेस हो जाता है कभी कभी। अब जैसे हमारे रामलीला में, आपको मैं इंटरेस्टिंग किस्सा सुनाता हूँ, आपने रामलीला देखी, रामलीला उत्तराखंड की एक बहुत बड़ी परफॉर्मेंस है, उसका भी एक हिस्ट्री 1860 से अब तक की बड़ी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है रामलीला की। तो उसमें होता क्या था, एक जो हनुमान का पात्र था, हनुमान का पात्र, मैंने तीन पात्रों को देखा, वो हनुमान पांडव लीला में भी कॉमन है, हनुमान जो है पांडवों के साथ आ गया था, जब वो स्वर्ण कमल की ढूंढ में भीम गया था वहां कंचन गंगा के ऊपर, हनुमान चट्टी के ऊपर, तो रास्ते में हनुमान बैठे हुए थे पूंछ फैला करके, उन्होंने कहा अपनी पूंछ उठाओ, उन्होंने कहा खुद ही उठाओ, तो भीम उसको उठा नहीं पाए, इतनी भारी वो पूंछ थी। फिर उन्होंने प्रार्थना की आप कौन है, उन्होंने कहा नहीं हम हनुमान है, तो उन्होंने हमारे साथ आ जाए, तो हनुमान उसके अर्जुन के रथ पे झंडे के रूप में रहे थे, तो इसलिए हनुमान पांडवों के साथ भी है। तो जिस पे हनुमान का पजेशन है, ओरेकल है, वो ओरेकल्स होते हैं पांडवों में, उस जिस पे वो नाचते हैं और उनको एक न एक समय के लिए उसका पजेशन आता है, तो जो हनुमान जिस पे पजेशन पांडव में आता है, कभी कभी वो हनुमान का रोल इधर रामलीला में करता था। अब जब जब वो हनुमान का रोल करे रामलीला में, जैसे उसकी आरती करे राम लक्ष्मण की पहली बार, ठीक है, प्रभु प्रभु के दर्शन पाए हूं, एकदम उस पे पजेशन आ जाता था और लोगों को बड़ा अच्छा लगता था, फिर धूप अगरबत्ती करके हनुमान के पात्र पे भी पजेशन रामलीला में भी आता था। ये पजेशन किस तरह आता है, ये इस प्रक्रिया पे काम करना बहुत जरूरी है। ठीक है, ये आगे नहीं बढ़ रहा है, क्या हो गया, उसके पजेशन का कोई वीडियो क्लिप है क्या? पजेशन के बहुत सारे वीडियो क्लिप्स हैं, लेकिन मैंने इसमें उसे साइड में रखे, मैं आपको दिखा दूंगा। बहुत सारे पजेशन तो इतना कॉमन है, पिछली बार मैंने एक पजेशन दिखाया था कि एक शादी करने, किसी शादी के बाद लड़का लड़की मंदिर में जाते हैं, खड़े खड़े पजेशन आ जाता है उसको। तो बहुत सारे वीडियो इस बार नहीं रखे मैंने वो। तो ये जो है, जो संबंध है, मैंने आपको बताया फ्रेडरिक स्मिथ की किताब में, सर्व बुधा समया समय योगा डाकनी जाल समवारम, तिब्बती टेक्स्ट है, इसमें पजेशन के बाद रसानुभूति और पजेशन के बारे में थोड़ा बहुत लिखा गया है, किस तरह रसों का संबंध पजेशन से है। सो ये उन्होंने टिबेटन कंसेप्ट अलग है बिल्कुल, रसों के वो अलग अलग इसमें दिए हुए हैं, और इसमें मैंने थोड़ा सा टेक्स्ट भी कोट किया था वहाँ से, हमारे वो प्रोफेसर फ्रेडरिक स्मिथ ने सेल्फ पजेस्ट एक बहुत बड़ी टेक्स्ट लिखी है। अब ये पजेशन के क्या कारण है, वो उसके वही कारण है जो सहृदय, आपने क्या नाम दिया था, सहृदय का सामाजिक का एक और नाम दिया था, जो जिसको रसानुभूति होती है, हर एक को नहीं होती, सवासना नाम, सवासना नाम, जिनकी वासना एक जैसी होती उनमें में पजेशन होता है। तो ये पजेशन के जो कारण है, एक तो हमारे अंदर है, अब आप, मैं पहाड़ का रहने वाला हूं, मेरे अंदर एक कहानी का विशेष भाव है, नंदा देवी की कहानी कोई सुनाएगा तो हम भावुक हो जाएंगे, या बुंदेलखंड के आदमी को कोई आला उदल की कहानी सुनाएगा तो वो भावुक हो जाएगा, या राजस्थान और उसमें क्या कहते हैं हरियाणा के किसी आदमी को कोई भरतरी की कहानी सुनाएगा, उसके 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 सबकॉन्शियस में बैठा हुआ है। आर्किटाइपल पैटर्न्स इन पोइट्री, मॉर्ट बॉडकिन ने बहुत शेक्सपियर के केस में बहुत ज्यादा डिस्कस किया इसको, उसके सबकॉन्शियस में ये आर्किटाइपल पैटर्न बैठे हुए, इसलिए भी उसका पजेशन आता है, स्पेस की वजह से पजेशन आता है, टेक्स्ट की वजह से आता है, इनकैंटेशन की वजह से आता है, म्यूजिक की वजह से आता है, सेंट एंड लाइट्स एंड सेंक्टिटी ऑफ द नैरेटिव टेक्स्ट, इसकी वजह से पजेशन आता है।
थिएटर और उसकी मैट्रिक्स क्या है, क्योंकि टाइम भी हो रहा है, 5 बजने जा रहा है, क्योंकि मैंने प्रश्न के लिए कोई टाइम नहीं छोड़ा। रामलीला का बहुत बड़ा थिएटर है, उस पर मैंने काम किया है, महाभारत के थिएटर पे काम किया, महासु के थिएटर पे किया, नंदा देवी पे किया, नागरजा के रिचुअल थिएटर पे किया, गोलजू के रिचुअल थिएटर पे किया। स्वांग थिएटर है, स्वांग थिएटर के बारे में आपको बता देता हूँ, होली और चैती के स्वांग होते हैं। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि औरतें ये इन्वर्जन करते थे, दे सबवर्ट द अथॉरिटी ऑफ द मेल्स, इट इज एब्सोल्यूटली अ फीमेल डोमेन। औरतें ये पूरा स्वांग करती है और पुरुषों की जितनी कमजोरियां हैं सबके सब कमजोरियों का पर्दाफाश करती है, ठीक है, वो मतलब उनकी कमीज उतार देती है स्वांग में, पुरुषों की कमीज उतार देती है, होली में भी होती है। और रतेली के स्वांग इसलिए, अब तो सभी स्त्री पुरुष सब शादी में जाते हैं, एक जमाने में स्त्रियां शादी बारात में नहीं जाते थे, स्त्रियां घर पे होती थी और घर पे रह के रात भर पुरुषों की बखिया उधेड़ती रहती वो सारा पुरुषों का उलट पुलट हो जाता था। और तो इसमें थोड़ी श्रृंगारिकता भी होती थी कभी कभी, लेकिन वो उतनी महत्वपूर्ण नहीं जितना ये है कि सब वर्जन और जस्ट डिमोलिशिंग द मेल अथॉरिटी आपके स्त्री विमर्श में बड़ा काम आएगा ये, ठीक है। नैरेटिव थिएटर है, कई नैरेटिव थिएटर एक जमाने में हुआ था, अब ये सारे लोग मर चुके हैं। हमने लास्ट जो नैरेटिव थिएटर गाने वाले झुसिया दमाई थे पिथौरागढ़ के, उनका डॉक्यूमेंटेशन किया और हमने गिरिराज का डॉक्यूमेंटेशन किया, यहाँ भागीरथी वैली के थे। तो एक नैरेटिव पौराणिक गाथाओं को गाने वाले मेरे हमारे पुरोहितों के भोमू और उजलू दो गायक हुआ करते थे, वो भी किसी जमाने में मर गए। और एक्सपेरिमेंटल थिएटर है जिसमें लोगों ने बहुत सारा काम किया है। और होली, होली का थिएटर मैंने आपको बताया, और होली का जो गायन है वो थिएटर से बिल्कुल क्लोजली कनेक्टेड है। मैं सोचता हूँ कि लास्ट में ये चक्रव्यूह है, चक्रव्यूह का मंचन किस तरह से होता है, कितना बड़ा 100 फीट का ये स्पेस यूज किया जाता है, दो दिशाओं से यात्राएं आती हैं, कौरवों की और पांडवों की, अभिमन्यु की, ये मल्टी फोकस होता है, एनवायरमेंटल थिएटर जिसे लोग कहते हैं, ये बहुत बड़ा थिएटर चक्रव्यूह का है। इसमें 25,000 ऑडियंस होती, हम लोग कई हमारे MLA इसलिए कराते हैं ताकि उनकी ऑडियंस बढ़े उनको भाषण देने का मौका मिले। तो इस तरह का ये हमारा किया हुआ चक्रव्यूह का मंचन है, हम लोगों ने किस तरह से कई सोल्जर्स बना के वो उस अभिमन्यु के उसका असैसिनेशन जो मर्ड वो है किलिंग है उसका इनेक्टमेंट किया था, और इसका टेक्स्ट भी ट्रांसलेट किया। ये जो है वो लोग किस तरह से थिएटर करते हैं, नागलोक दिखाना तो मकान की छत में दिखा दिया नागलोक, गेंडे के लिए नागलोक जा रहे, ठीक है। और ये महाभारत के इतने टेक्स्ट हैं, मोरूदार है, गेंडा है, चक्रव्यूह है, कमल व्यूह है, गरुड़ व्यूह है, मकर व्यूह है, कांगड़ा का जोगी है, किया दानु है, स्वर्गारोहिणी है, ठीक है, पॉइजनिंग ऑफ भीम है, फाइट ऑफ बुल्स है, अज्ञातवास है, मालू फुलारी है, बबरीक है, नारायण एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फ्रूट्स। ये हमारा मुखौटा का एक नाटक है, हमने 2006 में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा दिल्ली में इसका एडेप्टेशन प्रस्तुत किया था अपने ग्रुप की तरफ से। तो ये रम्माण है, मैं सोचता हूँ जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज घोषित हुई है, डॉक्टर संजय पांडे एक लाइन उसकी जो गायकी नैरेटिव है, इसका नैरेटिव खो गया था, मर गए थे गाने वाले, हमने एक आदमी ढूंढ करके उसका वीडियो करके उसको लिख करके उस गांव वालों को बताया, फिर डॉक्टर संजय पांडे और मैं उनके उत्सव में गए, बाकायदा गाया उनके लिए कि गाओ, अब वो गाने लगे, वर्ल्ड हेरिटेज हो गया ही ये ब्रह्मांड। I'm going to go to the hospital.
ये पूरा नैरेटिव है जिसको हम लोगों ने रिवाइव किया है और गांव वालों को दिया भाई इसको गाओ, इसको बहुत उसके इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर द आर्ट्स की तरफ से प्रपोजल गया था यूनेस्को में और वो वर्ल्ड हेरिटेज घोषित हो गया। हर साल ये उत्सव होता है, हम लोग भी जाते हैं, गाते भी हैं कभी कभी। तो ये बहुत सारी चीजें थी जिसपे मैं विस्तार से बताना चाहता हूँ, लेकिन मैंने शायद ज्यादा मटेरियल एक साथ रख दिया इसलिए पूरा नहीं कर पा रहा हूँ। और मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ, मैं बहुत आभारी हूँ क्योंकि दोबारा मुझे मौका नहीं मिला यहाँ पे खड़े होने का। तो मैं बहुत आभारी हूँ अपने गुरुजी प्रोफेसर कपिल कपूर का जिन्होंने मुझे नॉमिनेट किया था नेशनल फेलो के लिए, और बहुत आभारी हूँ हमारे डायरेक्टर प्रोफेसर मकरंद परांजपे का जिन्होंने मुझे ऑर्डर इश्यू किया कि तुम नेशनल फेलो बन गए हो। और पूरे दो साल में उनका व्यवहार मेरे प्रति बहुत ही मधुर, बहुत ही सपोर्टिंग और बहुत ही हेल्पफुल रहा। हमारे सेक्रेटरी साहब का मैं बहुत आभारी हूँ, यहाँ के स्टाफ का बहुत आभारी हूँ, यहाँ तक कि सिक्योरिटी गार्ड भी, सब लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया और जितने फेलोज हैं सबने मुझे बहुत सहयोग और प्यार दिया। और मैं बहुत आभारी हूँ अपने आज के अध्यक्ष जी का कि उन्होंने मेरे इस प्रेजेंटेशन की अध्यक्षता की, धन्यवाद। और मैं आभारी हूँ आपको क्या शुभकामना अश्विनी जी का भी और विजय जी का। इस प्रस्तुति के बारे में बस अद्भुत व्याख्यान है, सही शब्द कहा जा सकता है, ये स्वयं अपने आप में परफॉर्मिंग आर्ट का एक सुंदर सा पीस था। और हमने देखा कि उत्तराखंड की लोक संस्कृति कितनी समृद्ध है, जीवन को कितने रंगों में लोग मना सकते हैं, मना पाते हैं, 2000 उत्सव मिला करके, 250 किस्म के नृत्य और सैकड़ों तरह के ढोल के ताल। और वस्तुतः वो देवभूमि ही है। संस्कृत में देव शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, देव का मतलब ये भी है जो कि निरंतर रमण और क्रीड़ा में रत रहे। तो मुझे नहीं लगता कि किसी अन्य क्षेत्र में इस इतनी समृद्ध संस्कृति होगी या शायद रही होगी और अब तक इतनी सुरक्षित है। और इस पूंजीवाद के युग में सारी चीजें, सारी हमारी कलाएं नष्ट हो रही हैं, उसको हमारे धरती के कुछ सुपुत्र हैं जो कि अपना पूरा जीवन लगा करके उसको सुरक्षित करने में लगे हुए हैं, जिसमें हमारे प्रोफेसर पुरोहित हैं। हम आपको बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, बहुत ही सुंदर व्याख्यान सुनी, अभिनंदन है। और व्याख्यान से पहले तो मैं कुछ बोल सकता था, इसके बाद कुछ नहीं बोलना है। आप हम चाहेंगे कि कुछ ऑब्जर्वेशंस, कुछ प्रश्न श्रोताओं की ओर से आए, अगर हमारे आदरणीय निदेशक महोदय उपस्थित हों और वो कुछ जोड़ना चाहते हो तो अवश्य हम लोग सुनना चाहेंगे, ज्ञान वृद्धि करना चाहेंगे। संभवतः वो बाद में जुड़ेंगे, अभी जो ऑनलाइन हमारे प्रोफेसर देश पांडे जी यहाँ दिखाई पड़ रहे थे। ऑनलाइन किसी श्रोता का कोई ऑब्जर्वेशन है या कोई प्रश्न है तो उसका स्वागत है। चहल साहब भी हैं और मेधा मैडम पांडे जी, देश पांडे जी, आप बैठ जाएं सर। मैं अपना मास्क ढूंढ रहा हूं, मास्क यहाँ है, ताकि मैं जेल न जाऊं। ये उत्तर दें तो ज्यादा अच्छा है। वो ऑनलाइन बाद में प्रश्न आ सकते हैं, ऑब्जर्वेशंस आ सकते हैं। इस सभा में जो बैठे हुए प्रबुद्ध श्रोता हैं, हाड़ा साहब, मेरे पास पूछने के लिए कुछ नहीं है, केवल बधाई और अभिनंदन करना चाहता हूँ गुरुजी साहब का उनके व्याख्यान के और प्रस्तुति के दौरान। बराबर मैं जिस क्षेत्र का रहने वाला हूँ वहाँ लगभग कमोबेश ऐसी ही मौजूद चीजों के साथ बराबर तुलना करता रहा था,
ये लगता है कि एक पूरे देश में कुछ चीजों में आधारभूत समानता है जो सभी जगह मौजूद है। मुझे लगता है कि जैसे हमारे यहाँ वैविध्य कम होगा लेकिन इनमें से कुछ चीजें यथावत राजस्थान के कुछ केंद्रों में भी मौजूद है। एक बात जो मैं ट्रेडिशन की बात जो आपने कही, मुझे लगता है मेरा बचपन का जो गाँव का वो इस संबंध में बहुत विविधतापूर्ण है। मुझे लगता है ये एक सामान्य प्रक्रिया है, कोई रिचुअल हो कोई उत्सव हो उसमें ये तो होना ही है। जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ जैसे गंगा जी जाकर वापस लौटी है लौटते हैं लोग, स्त्रियां इस पर रहकर आ रही है लड़कियां, उनमें से दो तीन के आवेश में आना तो स्वाभाविक है, ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई नहीं आया। दूसरा मुझे लगता है कि जितने देवालय हैं, जितने देवालय हैं, मुझे लगता है वहां भी, लेकिन एक बात जो मैं आपको इंटरव्यू करना चाहता हूँ वो ये है कि किसी भी पोजिशन से पहले ढोल, उसके साथ एक हमारे यहाँ एक वाद्य है बांकिया तुरैली जिसको कह रहे हैं, मतलब वो इतना पोजीशन से पहले खूब तेज बजाया जाएगा और बहुत तेज बजेगा और वो भी बहुत तेज बजाएंगे और एकाएक उसको पोजीशन आएगा और फिर धीरे धीरे और फिर कई बार वो साधन लेके वो अटकेगा। वो हमारे यहाँ भी है। हाँ, ये मुझे लगता है। अच्छा, किसी भी उत्सव में हो जैसे हमारे यहाँ गवरी होता है उसमें भी पोजीशन जरूरी है, श्रोताओं के बीच में भी दर्शकों के बीच में से भी हो जाएगा अचानक कुछ भी। मुझे लगता है कि इसको मतलब मुझे लगता है किसी शास्त्रीय रूप के साथ कैसे जोड़ा जाएगा, ये बहुत जटिल प्रकार का मामला है, जटिल बहुत बहुत कॉम्प्लेक्स इसको मुझे लगता है कि रसानुभूति के साथ इसका मुझे लगता है क्षेत्र से भी कोई संबंध नहीं, इसका समय से भी कोई संबंध नहीं है। ये एक ऐसी जटिल प्रक्रिया है जिसको मुझे लगता है बहुत मुश्किल है। एक और बात जिसकी ओर मैं ध्यान आकर्षित अक्सर जो स्त्री निमर्शकार है हमारे, हमने ये बहुत अच्छी बात कही कि किसी भी उत्सव में पारिवारिक उत्सव में विवाहित बहन स्त्री की मौजूदगी जरूरी है। मुझे लगता है कि भारतीय समाज पर अक्सर ये जो तोहमत लगाई जाती है इस पर पुनर्विचार होना चाहिए। मुझे लगता है जैसे राजस्थान के लोकगीतों में भी कोई गीत मतलब भाई सारा बीरा मतलब बहन के भाई के बिना बहन के बिना शुरू नहीं कर्म नहीं होता शुरू नहीं कभी भी उसको पति को वो स्त्री पिता का पुत्र नहीं कहेगी, माँ का बेटा नहीं कहेगी, वो कहेगी बहन का भाई, मेहनत कर रही भाई सारा। मुझे लगता है कि ये मतलब स्त्रियों के लिए जो अदालत, स्त्रियों के लिए जो न्याय और स्त्रियों की सुरक्षा और संरक्षण के लिए मुझे लगता है बदवा फैशन हमने भारतीय समाज पर तोहमत बहुत सारी लगाना शुरू कर दी है। मुझे लगता है कि इस तरह की चीजों को भी हमें हाईलाइट करना चाहिए। मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आपको, बहुत इतनी समृद्ध और मुझे लगता है कि ये जो मुझे लगता है कि मुझे बहुत सारी अपनी राजस्थानी धुने जो वो है वो मेरे मन मस्तिष्क में घूमती रही। पहाड़ से राजस्थान का यूं बहुत गहरा संबंध है, मुझे लगता है बहुत सारे लोग वहां से वहां जाकर बस यहाँ आकर बस गए रह गए यही रह गए वो तो, बहुत सारे थकेड़ू हो गए। नहीं नहीं, राजस्थान का जो कन्नौज से राजा आया था उसके साथ बहुत सारे क्षत्रिय बहुत सारे ब्राह्मण आए थे और बाद में उन ब्राह्मणों और क्षत्रियों के पीछे पीछे बहुत सारे और क्षत्रिय और ब्राह्मण ही आए। ये तो ऐतिहासिक तथ्य है कि नेपाल शताब्दी के पूर्वार्ध में एक भाई वहां नेपाल गया, वही उसके वंशज है जो अब शासन कर रहे हैं परंपरा। ये तो मुझे लगता है कि पहाड़ों में बहुत राजस्थान के बहुत वंशों के लोग जाकर बसे।
तो बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत अभिवादन, बहुत बहुत धन्यवाद इस कोई और प्रश्न अंजलि जी मैं सिर्फ ये कह सकती थी बहुत बहुत बिल्कुल छूटने वाली प्रेजेंटेशन थी मुझे लगता है कि ऐसी प्रेजेंटेशन अगर हमें हर महीने सुनने को इसका मतलब इस जिस प्रेजेंटेशन से प्रश्न नहीं उभरे वो बेकार प्रेजेंटेशन नहीं सर एक प्रश्न है आप पूछना चाह रहे थे जैसे साधारणीकरण का सिद्धांत है वो पूरा सिद्धांत ये है डी इंडिविजुअलाइजेशन पर मतलब राम के अंदर जो रति है या सीता के अंदर जो रति है या श्रृंगार है जब दर्शक वो उस श्रृंगार को सामान्य श्रृंगार समझ लेता है सामान्य रति समझ लेता है तभी वो साधारणीकरण की स्थिति हो सकती है वो बगल में कोई बैठा हुआ है उसका उसकी रति है या राम की रति है या राम को इनेक्ट करने वाले व्यक्ति की रति है इन इन कन्फाइनमेंट से वो ऊपर उठ जाता है वो जनरलाइज्ड होना चाहिए डी इंडिविजुअलाइज्ड होना चाहिए लेकिन जो हम पजेशन वाली स्थिति समझ रहे हैं वो ऐसी नहीं है वो तो उसको अपना स्वरूप समझ रहे हैं तो वो एक तरह से कम उस व्यक्ति जो पजेस हो रहा है जो आविष्ट हो रहा है उसमें तो रस भंग माना जाएगा है ना या क्या मैं ये सोचता हूँ जो रसानुभूति का चरमोत्कर्ष है अच्छा वो उसको उस स्टेट तक ले गया उसे स्टेट तक ले गया जब वो उसको क्रोध आ गया अभिमन्यु के मारे जाने पे वो अपने को पांडव समझने लगा ये तो हुआ लेकिन अगर वो स्वयं लड़ाई करने चला गया लड़ाई करने नहीं गया अगर उसको छोड़ दिया जाए तो वो क्या करेगा नहीं वो ऐसा कुछ नहीं करेगा बलराम जी रस की अंतिम परिणति आनंद है वो आनंद नहीं वही वो वहाँ आनंद नहीं है तो वो रस से ऊपर की वो रस से ऊपर की स्थिति है उसके थोड़ा सा हमको इसके साथ जो इंडियन साइकोलॉजिस्ट हैं जैसे सुधीर कक्कड़ जैसे सुधीर कक्कड़ ने जो जो द इनर सर्कल करके जो आर्किटाइप्स इंडियन आर्किटाइप्स पे लिखा और पोजिशन पे बहुत कुछ लिखा है उसको भी मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि इंडियन साइकोलॉजी को इंडियन आदमी ही समझते हैं तो सुधीर कक्कड़ इसमें सर्वश्रेष्ठ शिरोमणि है एक चीज और पूछने की स्थिति है सर जो पजेस्ड हो रहा है जो आविष्ट हो रहा है उसका जो पोएटिक रप्चर है जो वो रसानुभूति है सामान्य व्यक्ति की रसानुभूति जो रस का ग्रहण कर रहा है और जो वो रसान वो उसको जो आ रहा है अनुभव वो उस अनुभव में क्या अंतर है वस्तुतः वो काव्यात्मक रसात्मक अनुभूति है या उसको आनंदात्मक अनुभूति हो रही है या कुछ और हो रहा है ये आपने नए नए शब्द मुझे ये लगता है उस जो इतनी रसानुभूति उसको होगी कि वो भूल गया है कि मैं दर्शक वो इतना ज्यादा ऊपर के लेवल पे पहुंच गया है कि वो अपने को वही समझने लगे वो नहीं राम नहीं समझने लग गया या अभी उन्हें नहीं समझने लग गया वो अपने को पांडव समझ लेकिन वो इंडिविजुअल शिफ्ट तो हो गया ना इंडिविजुअल शिफ्ट मतलब डी इंडिविजुअलाइजेशन नहीं हुआ उसका कारण ये है कि वो ऐसा नहीं हर एक होता है वही आदमी पजेस्ट होगा जो पांडव में किसी न किसी तरह से जुड़ा हुआ अच्छा पांडव लीला में जिसपे पजेशन आता हो और वो यहाँ पे दर्शक बन के बैठा हो तब वो पजेशन आता अदरवाइज नहीं आता सर मैं अपना एक अनुभव साझा करना चाहता हूँ हमारे पास एक परिवार रहता था थोड़ा दूर उसकी स्त्री जो उसको पोजीशन आ रही होती है कई बार दो दो घंटे तक निरंतर वो यही करती है और फिर वो मेरी नानी सा हमारे बाहर नहीं निकलते हैं पर्दे के कारण तो मेरी नानी सा अंदर आकर बैठती थी वो भी आकर बैठती थी स्त्री एक दिन मेरी नानी सा ने पूछा उस समय कहा तेरे को क्या लग रहा था तो वो जो उसमें वो नहीं वो कोई दूसरी कहानी बता रही है कि मैं वहां गई वहां से मैंने ये लिया वो एक अलग अवस्था अलग मतलब दो मनुष्य जैसे यात्राएं कर रहे हो वो बता रही थी मैं बचपन में सुन रहा था बेटा बेटा कि मैं वहां गई फिर मैंने वहां से पानी भरा फिर
मैंने पानी की मटकी ली, फिर मैं घर आई, मुझे पूरे मेरे हस्बैंड से मेरा झगड़ा हुआ ये, और वो पूरे 3 घंटे तक वही कर यही कर। अब तो मेरा विषय असल में उस पोजीशन पे है जो नाटक देखते देखते, जो नाटक देखते देखते आता वो पोजीशन क्या चीज है, वो उस पे मेरा एरिया उस पे जाना है। भाव की जो एक्सट्रीमिटी है वो भावावेश जो हो जाए, लाइक आइडेंटिटी उसके साथ हो जाए, हम तो कहते हैं कि सुप्रीम कॉन्शियसनेस के साथ जब फुल आइडेंटिटी महसूस करें तो समावेश हो गया। लेकिन इसी तरह अब समावेश की भी स्थितियां आई थी, ये थोड़ी नीचे स्थिति, ये नीचे की स्थिति, आप सही कह रहे हैं। समावेश में तो आदमी फिर दूसरे समाधिस्थ हो जाता है, रामकृष्ण वाली बहुत सारे जो ऐसे योगी मैंने भी देखे हैं जो अपने में मस्त हो जाता है, ये नीचे की स्थिति। ये शायद नीचे की है, लेकिन इसी के साथ मैं आपसे विज्ञान में स्थान की और साउंड की और मेडिटेट की ये सब बातें कर रही हैं, जो जो स्टिमुलेट बन जाता है उस आवेश के लिए, पोजेशन के लिए। तो विज्ञान में जो ये 112 टेक्निक्स हैं जिनको कि आप इस्तेमाल करके योगी सीकर या इनिशिएट वो उनको इस्तेमाल करके एक स्थिति में जाता है। अब वो डिग्रीज है स्थिति की, फुल उसको फुल समावेश हो जाएगा, उसको कुछ समावेश है, कुछ एहसास हो, लेकिन एहसास होता है सर, जैसे टिंग प्रिक से हो जाएगा, जैसे सितार के जो साउंड है वो करते थे उसको सुनिए और उसमें पूरी तरह राम जाने से हो जाएगा, या झूले पे बैठ के वो जो झूले में वो जो दोलन है, जो दोलन, उस दोलन को हो जाएगा आवेश हो जाएगा उस मैं उसमें तो, वो जो टेक्निक, वो टेक्निक कहीं थिएटर से मैच करती है, थिएटर टेक्निक। अब ये मैं भी देखूंगा, मैं भी उसमें भी कोशिश करूंगा कि उसको इस टेक्निक से लोग में तो इसको भाव ही कहते हैं, भाव आ गया पूरी ऊंचाई मेरे ख्याल से। अब सुमित सर, फर्स्टली तो बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन था, मेरा क्वेश्चन ये है कि जब पहाड़ों में जागरण लगते हैं मंदिरों में, तो सर वहाँ पे बहुत सारी औरतों में ये भाव आते हैं, वो नाचने लगते हैं, अदर थिंग, तो सर तो ये कि औरतों में ही क्यों होता है ऐसा? और सर जो वहाँ के जो भक्त लोग होते हैं वो जैसे ही झाड़ा या भगवती लगाते हैं ठीक हो जाता है, तो उसकी क्या कारण? सर जागर में ऐसा नहीं होता, जागर में तो जो पात्र होते हैं, जागर के फिक्स पात्र है, जैसे रमोल का जागर है, रोमोल का जब जागर लगेगा तो उसमें सिधवा भी आएगा, विधवा भी आएगा, ठीक है, सूरज कुंवर भी आएगा और ब्रह्म कुंवर भी आएगा, सिधवा विधवा की एक पत्नी है वो भी आएगी, तो जो पत्नी का जिस पे रोल है वो उसी पे आएगा, बाकी और औरतों पे कुछ नहीं आएगा। अगर किसी पे आ रहा है बीच में कोई पोजीशन आ रहा है तो ये माना जाता है इस पे कुछ भूत लगा हो, क्योंकि ये उस ऑर्डर्ड जो स्ट्रक्चर है उसके बाहर की चीज है, उसको पूछा जाता है तुम कहां से आ गए बीच में, तो ये एक हर एक औरत पे वो जागर में आता नहीं। ये मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ जागर की अलग अलग, नरसिंह का जागर है उसके फिक्स पात्र है, भैरव का जागर है उसके फिक्स पात्र है, गोलजू का जागर है उसके फिक्स पात्र है, और हुसैन का जागर है उसके फिक्स पात्र है, तो वो नहीं पात्रों पे आता है, औरतों पे जो एक हमारे यहाँ जरूर कहते हैं कि उन पे पहाड़ की परियां लग जाती, खूबसूरत औरतों पे पे लग जाता है, इसमें उनको कहा जाता है जब पहाड़ में बुरांस खिले हों तब चैत्र चैत्र के महीने में कभी भी वहां मत जाया करो, और तड़कीले भड़कीले रंगों वाले कपड़े पहन के मत जाया करो, वहां जाके गाने मत गाया करो, बांसुरी मत गाया बजाया करो, और खबरदार डांस तो बिल्कुल नहीं करो।
तो आपको परियां आपके आत्मा में प्रवेश कर जाएंगी, वो आपको बहुत परेशान करेंगे। तो उन परियों को खास बहुत लिमिटेड एक रिचुअल है परियों का, आछरी कहते हैं, आछरियों का जागरण वो होता है पहाड़ में। तो उसमें औरतें जरूर उसमें, एब्सोल्युटली इट इज फॉर विमेन। पुरुषों पे बहुत कम ऐसी आछरी लगती है। एक हमारे, मैंने एक पुरुष को जानता था जिसने गीत गाए थे चैत्र के महीने में बसंत में पहाड़ में, उसकी आत्मा को पकड़ लिया था आश्रयों ने। और वो क्या करता था, जब जब पूर्णमासी होती थी एक कांस की थाली लेके पूरे गीत गाता था, बाकी समय उसका मुंह बंद रहता था। वो पता नहीं क्या था, मैं तो बड़ा आज भी एक रहस्य की तरह देखता, उसका मुंह बंद रहता था, लेकिन जैसे पूर्णमासी आई रात भर वो गीत गाता था, अच्छरियों के गीत, बगडालों के गीत। तो ये एक मिनट जी जी, आप चलिए। भारत के नाट्य शास्त्र की चर्चा बार बार हुई, स्वाभाविक है। मेरी जिज्ञासा यह है कि पातंजलि योग सूत्र की चर्चा क्यों नहीं हुई, और योग सूत्र, योग भी तो एक ढंग से प्रजेशन है, मिलन है, एकाकार होना। मैं एक बार जब महाभारत पर आधारित एक एपिक पॉइंट लिख रहा था विजय बाबू, तो मैंने अर्थ धर्म काम सब कुछ लिख लिया, एक एक क्षण मोक्ष पर मेरी कलम नहीं रुक गई। तो हिंदी के एक विद्वान प्रोफेसर तारक नाथ पर अंबानी से मैंने पूछा कि क्या करूँ, मेरी कलम रुक गई है। तो मैंने कहा पतंजलि योग सूत्र आप लोग सूत्र पढ़ने के बाद मेरी कलम चल गई और मैंने मोक्ष पर भी एक साथ मुझे लगता है मेरा भी एक चैप्टर और जुड़ जाएगा वो वो जरूर पढ़ूंगा सर, मुझे नहीं मालूम था वो भी कुछ एक डायमेंशन है। मुझे लगता है कि परम तत्व में समाविष्ट होने के बहुत सारे साधन हैं और उसकी ग्रेडेशंस भी हैं, जैसे मैडम ने कहा, आपका मैडम ने कहा। तो इसीलिए जो जो रस रस से संबंधित समावेश है या भावावेश है या भोगावेश है, वो जो महासमावेश है परमेश्वर से, पर ब्रह्म जो ब्रह्मानंद है, इसीलिए काव्यानंद को ब्रह्मानंद सहोदर कहा गया है, वो ब्रह्मानंद का छोटा भाई है, बल्कि नेक्स्ट ब्रह्मानंद है बस। और संसार में उससे बड़ा अगर कोई आनंद है, काव्यानंद से बड़ा है, तो वो रियलाइजेशन ऑफ सोल का ही आनंद है, इससे बड़ा आनंद नहीं है, ऐसा अपनी परंपरा मानती है। ये प्रोफेसर चहल कुछ कहना चाह रहे हैं। बलराम जी, डॉक्टर बलराम जी बताइए। बलराम जी, कह रहे हैं आपके क्वेश्चन। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, आप बोलिए, हम सुन रहे हैं हम लोग। बलराम जी, मुझे निदेशक महोदय भी आ गए हैं, हम लोगों ने चाहा था आपसे कुछ सुनना, पहले आप बोले। सिर्फ मैं थोड़ा सा उसको बदल रहा हूँ ताकि। जी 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 जी। तो एक तो मुझे ये कहना था कि एक बात जो इसमें शायद नहीं आई है पूरी तरह से, वो ये कि जो रिचुअल्स हैं हमारे, उसमें थेरेप्यूटिक वैल्यू होती है। जब हम देवी देवताओं का प्रदर्शन करते हैं या उनका शोभा यात्रा ले जाते हैं, तो एक मान्यता ये भी है कि वहाँ पे जो नेगेटिविटी है उसको भी काउंटर हो जाता है। और आपने जो पजेशन आवेश की बात की, वो भी शेमनिज्म से लेके आज तक, वो एक थेरेप्यूटिक उसमें एक डायमेंशन है, जो मॉडर्न थिएटर वो उसको कथाटिक कहने की कोशिश करता है, लेकिन ये एक इंटीग्रेटिव रिचुअल है। यानी ये उस तरह का एक हम कह सकते हैं रिचुअल है, जिसमें प्रदर्शक और जो खुद कर रहे हैं, जो पार्टिसिपेंट्स हैं, उनकी बॉन्डिंग हो जाती है। और इससे लोक कल्याण, इससे एक लोक कल्याण की भावना और पवित्रता की भावना और प्रार्थना की भावना और चिकित्सा या हम कहेंगे सांत्वना की भावना, ये सब इससे जुड़े। तो मुझे सिर्फ यही कहना था कि आपके जो शोध कार्य में, हम यही कह रहे थे ना पहले भी, आधुनिकता और परंपरा में जो तनाव है, या वो हम कह सकते हैं कि उनमें जो समन्वय होने की संभावनाएं हैं कहाँ तक है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो जो आधुनिक
इसका परिवेश है उसमें ये पॉसिबिलिटीज नहीं है, थेरेप्यूटिक कम्युनिटी बॉन्डिंग क्लेंजिंग शेमनिज्म आवेश। अब आप सोचिए, आप कहेंगे मेथड एक्टिंग, आपने भी कुछ जिक्र किया था अर्लियर ऑफ द थियोरिस्ट्स, तो मेथड एक्टिंग और आवेश में बहुत फर्क होता है। मेथड एक्टिंग में जैसे कोई बॉक्सर है तो वो बॉक्सर जैसी बॉडी बनाएगा, वो पात्र में जाने की कोशिश करेगा, लेकिन वो कोई कंफ्यूजन नहीं है कि वो एक्टर ही है। पात्र और एक्टर में कोएलिसेंस जो कहते हैं वो कभी संभव ही नहीं है। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि हम लोगों को वो डायमेंशंस भी लाने चाहिए इस पूरे शोध कार्य में, कि जैसे आपने बोला, बहुत अच्छी बात कही कि जो अरीना है उसको दोबारा बनाया गया, ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी बात है। आपने कहा रेट्रोफिट, किसी ये रेट्रोफिट की आइडिया थियोरेटिकली इट्स अ वेरी एक्साइटिंग आइडिया, टू व्हाट एक्सटेंट कैन वी रेट्रोफिट दीज स्पेसेस दीज ट्रेडिशंस, यू नो, बिकॉज उसका जो परंपरागत परिवेश है वो तो बदल चुका है, वहां जाना मुश्किल है क्योंकि द इकोनॉमी हैज चेंज्ड, द सोशल अरेंजमेंट्स हैव चेंज्ड, पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स हैव चेंज, तो वो नहीं हो पाएगा। लेकिन रेट्रोफिटिंग इट इज सिमिलर, यू नो, तो वो सहोदर हो जाएगा, है ना, वो हम परंपरा सहोदर हो जाएगा, क्योंकि यही मेरे मन में विचार है, इसलिए आई इंटरप्टेड, बट प्लीज कैरी ऑन। इन द मीनवाइल आपका बर्थडे सेलिब्रेशन बलून बलून तो नहीं होगा, लेकिन जो कुछ होगा हम थोड़ा सा कोशिश करने की, हमने ये की है, पता नहीं क्या कुछ अच्छा मिठाई बिठाई, लेट्स सी समथिंग इज डन। फिर आपका खत्म होते ही ऊपर आएंगे हम लोग, आपके लाउंज में आपसे मिलते हैं, ठीक। अरे वाह, थैंक यू सर, आपने जो थेरेप्यूटिक बात की तो इसमें प्रोफिलैक्टिक और थेरेप्यूटिक दोनों कंसेप्ट मैंने समावेश किए हैं, तो ये तो है। और जो रेट्रोफिटिंग की बात हुई, जो यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज घोषित किया, वहाँ पे एक बहुत पुराना मकान था, दो मंजिला, उन लोगों ने IGNCA ने एक कोशिश की कि उस मकान को ठीक उसी तरह, उन्होंने मशीन से पत्थर काट करके उस मकान को दोबारा उसी वही रेट्रोफिटिंग की उसकी छत पे, क्योंकि वो आज के जमाने में लकड़ी डाली जाती थी छत पे, तो लकड़ी संभव नहीं थी, उन्होंने लेंटर उस पे डाला और लेंटर के ऊपर स्लेट्स चिपका दी और वो मकान बिल्कुल ऐसा ही लगता है जैसे पुराना मकान हो, तो रेट्रोफिटिंग वहां भी की गई। थैंक यू प्रोफेसर चहल, आपका प्रश्न था, आप कृपा करके पूछें। हाँ प्रोफेसर पुरोहित, एम आई ऑडिबल? यस वेरी मच ऑडिबल। ओके ओके, so at the outset I would like to congratulate you for your birthday as well as your presentation also, this is the final presentation, aur ye ek coincidence raha ki aap ye dono hi cheeze aaj celebration ka mauka tha, lekin unfortunately I am not in the IIAS, I am on leave, so main apne hometown se hi juda hu aur aapko maine suna, sir mujhe मैं बड़ा मिस कर रहा हूँ, और परंजपे साहब ने कहा कि आप बर्थडे पार्टी भी हो रही है तो मैं उसको भी मिस कर रहा हूँ। इन एनी केस मेरा जो एक छोटा सा सवाल है सर, वो थोड़ा सा आपसे पूछना चाहूँगा। परंजपे साहब से ही मैं बात शुरू करता हूँ, उन्होंने एक बड़ा अच्छा एक शब्द यूज किया, कम्युनिटी बॉन्डिंग, और आपने अपनी प्रेजेंटेशन में इस चीज को दिखाया है, एक जगह आप बता रहे थे कि जो है जब ये नाटक के वो जब सबसे पहले सवर्ण लोग आते हैं थाली लेके और फिर उसके बाद उनको उनकी जगह फिर जो है दलित वर्ग के लोग खाने लेते हैं। असल में सर, ये जितनी भी लोक संस्कृतियां हैं भारत की, हिस्टोरिकली अगर देखें तो खासकर उत्तर भारत की जो लोक संस्कृतियां, साउथ का मुझे ज्यादा नहीं पता, बट इन नॉर्थ इंडिया जैसे हमारे हरियाणा में भी या पंजाब में या आपके उत्तराखंड में हिमाचल में भी जो दलित हैं और जो नॉन दलित या सो कॉल्ड सवर्ण हैं उनके बीच में जबरदस्त एक बॉन्डिंग रही है विलेज कम्युनिटीज के बीच में, नो डाउट। लेकिन सवाल ये उठता है कि दोनों के बीच में दोनों की एक अलग अलग आइडेंटिटी भी है, जो सो कॉल्ड सवर्ण है वो एक अलग आइडेंटिटी रखते हैं दलितों की, आप दलित शब्द आप यूज ही कर रहे हो,
या हिस्टोरिकली अगर अनटचेबल शब्द यूज तो वो एक अलग तरह की आइडेंटिटी है। तो मेरा सवाल ये है कि आपकी जो नाटक की विधा, लग रहा है फ्रीज हो गया। दोनों के बीच में एम आई ऑडिबल? हाँ बोलिए बोलिए, समझ गया आप क्या चाह रहे हैं। दोनों के बीच में एक हिस्टोरिकल, देखिए एक तनाव भी रहा है लेकिन एक हिस्टोरिकल जो है एक कम्युनिटी बॉन्डिंग भी रही है। और तो इसको मैं थोड़ा सा ये जानना चाहता हूँ कि दोनों ही चीज दिखानी है आपके। तो पुरोहित साहब, आपने मेरा मेरा ऑटोबायोग्राफी सेशन भी चेयर किया था और आप अच्छे से इस प्रॉब्लम को समझते भी हैं, तो जरा मुझे इस पे थोड़ा सा एनलाइटन कीजिए प्लीज। एनलाइटन करें सर। प्रोफेसर चहल, मैं जितने रिचुअल्स और जितने थिएटर मैंने देखे अपने उत्तराखंड में, बाहर के नहीं जानता हूँ, किसी में भी ऐसा नैरेटिव एंटी दलित नैरेटिव नहीं है, किसी में भी नहीं, किसी रिचुअल में नहीं। बल्कि ये है कि जो अलग दलित, तो आज का शब्द हमारे यहाँ शिल्पकार, लोहार, ठीक है, औजी, ढोल वाला, ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है, दलित और ऐसा नहीं होता है। हमारे यहाँ उनके गांव के नाम भी दलित नाम से अपमानजनक शब्द से भी नहीं है, हमारे यहाँ उनके शिल्प के नाम से उनके गांव हैं। लेकिन मैंने कहीं भी कोई ऐसा रिचुअल नहीं देखा जो जिसमें एंटी दलित नैरेटिव हो। कोई इसमें भी जो नैरेटिव मैंने आपको बताया, इसमें अंतिम निष्कर्ष यह है कि देर इज अ डिस्टेंसिंग बट नॉट अ डिस्कनेक्ट। डिस्टेंसिंग है लेकिन डिस्कनेक्ट नहीं है। और जब ये डिस्कनेक्ट नहीं रहा, हम उनसे जुड़े रहे, तो आज की स्थिति ये है कि हमारे कल्चरल जो डोमेन है, कल्चरल जो सोसाइटी है, पूरा फोरम है, जो एक्टिविस्ट हैं, पूरे का पूरा दलित जो हमारे आर्टिस्ट हैं उनको ऊपर लाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ तक कि हमारे मंत्री ने पूरे ढोल वालों को बुला के 700 जोड़े ढोल बुला करके हरिद्वार में एक नमोनाद किया। और नमोनाद करके फिर ये कहा, कहीं लोग ये ना सोचे मैं बड़ा आदमी और ये छोटे लोग हैं, सबके साथ जमीन पे बैठ के भोजन किया। तो वो जो हमारा डिस्टेंसिंग रही लेकिन डिस्कनेक्ट नहीं रहा, वो डिस्कनेक्ट ना होने की वजह से हम आज भी उनसे जुड़े हुए। और आज पूरा का पूरा हमारे यहाँ एक कोई ऐतिहासिक किस्सा नहीं है जिसमें दलितों के खिलाफ हम लोगों ने कोई एट्रोसिटीज की हो या उनको कोई ऐसा मारा हो। कुछ एक हुआ था कुमाऊं में कफरडा का, आप जानते हैं, बहुत पहले बार, एक एक घटना के अलावा दूसरी घटना नहीं है। हमारे उनके बहुत सौहार्दपूर्ण संबंध रहे, चुआजो जरूर रही है लेकिन संबंध बहुत अच्छे रहे। और अब धीरे धीरे वो और नजदीक हम लोग एक दूसरे के आते जा रहे हैं। ये हम ये नहीं कह सकते हम उनके साथ खाना वाना उठना बैठना सब शुरू हो गया, ऐसा नहीं है। शादी ब्याह के संबंध अभी नहीं है लेकिन खाना पीना उठना बैठना सब एक बात में। और हमारे मैंने तो आपको मैं यहाँ पे बताने की जरूरत है, मैंने कई बार बताया, मैंने 20 ऐसे रिचुअल रिकॉर्ड किए हैं जिनमें जो हमारे शिल्पकार हैं उनकी प्रधान भूमिका होती है और उनसे हमारा कोई छुआछूत डिस्टेंसिंग नहीं। हाँ सर जी सर, मैं आपसे क्योंकि टाइम हो रहा है मैं आपसे बाद में बहस करूंगा। प्रोफेसर सिंह का प्रश्न एक है, भारतीय इतिहास में हिमालयन फ्रूट हिल्स में नेपाल से लेकर अफगानिस्तान तक रिपब्लिक्स थे, गणराज्य थे, और गंगा वैली में मोनार्कीज थे, और जो ट्राइबल सोसाइटी हिमालयन फ्रूट हिल्स में थे वहाँ बेसिक इक्वालिटी ट्राइबल सोसाइटी होती है, कोई बड़ा छोटा नहीं, बहुत अंतर नहीं। और ट्राइबल सोसाइटी का जो वर्ल्ड में मिशन हुआ वो अभी तक उसमें कंटिन्यूटी यह है कि क्वालिटी है। कश्मीर में, कश्मीर के हिंदू समाज में केवल पंडित है और कोई दूसरी जाति है ही। उत्तराखंड में दलितों की संख्या नगण्य है, वहाँ केवल ब्राह्मण क्षत्रिय है। धन्यवाद सर। और कोई प्रश्न हो या आखिर में मैं सोचता हूँ कि डॉक्टर संजय पांडे आ गए।
उनको बुला के लाए होली के साथ। अरे क्या बात है, होली गायन के साथ समापन करते हैं। सही बात, मुझे लगता है सारे प्रश्न समाहित हो गए, सारी चर्चाएं हो गई, और मैं विशेष रूप से सर को धन्यवाद देता हूँ, अभिनंदन सब लोगों ने किया ही। मुझे आपने संचालन का अवसर दिया, ये वस्तुतः सम्मान की तरह था मुझे, और वस्तुतः संस्कृत में एक कहावत है, निरस्त पादपे देशे एरंडोपि तुमाय, जिस देश जिस प्रदेश में पेड़ नहीं होते रेण के पेड़ को ही पेड़ मान लिया जाता है। आप लोग रेण का पेड़ देखा होगा, तो वस्त्राभावे सूत्रम समर्पयामि, देवता के हर देवता को चढ़ाने के लिए वस्त्र नहीं है तो सूत्र समर्पित कर दिया जाता, तो मुझे आपने इसी तरह से सम्मान दिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम गीत सुनेंगे और उत्सव का माहौल है इसके लिए बिल्कुल कुछ भी बोलने का अवसर नहीं है, सबको बहुत धन्यवाद। मैं देखता हूँ आ रहे हुए लास्ट में एक होली सर होली। अच्छा सर, ये चैत का महीना है और नहीं और पहाड़ी एरिया भी है, और हम लोग कभी कभी गाना भी गा देते हैं जाते हुए, तो कोई ऐसा पोजीशन कलर तो नहीं? नहीं नहीं सर, मैं ही सोच रहा हूँ, हम लोग घीचते हुए नजर आ रहे आजकल खास। बिल्कुल, तो आप अभी है ना यहाँ? तो मैं यहाँ हूँ, इसको बंद कर खासकर पोजीशन हो तो हमें कुछ करने के लिए आ रहे हैं। आजकल एडवांस स्टडी में ज्यादा परिया नहीं है। पहाड़ों में तो होगी ना सर, परियों का तो एक होली आप भी गाते हो संजय? एक होली हो जाए अंतिम सब और क्यों ना वहीं से करके चला जाए, ये अच्छा होगा। बिल्कुल हाँ हाँ हाँ, हम उठवा देते हैं।